Good morning, all of you. Today, firstly, we discuss philosophy. But firstly, we discuss what is your syllabus in philosophy and how UPSC derive this syllabus. And proper form in reality decide, and we critically discuss this syllabus because it's a starting point of philosophy. Philosophy is very interesting, very interesting. Never forget it. If you do not understand anything, then again and again ask me. Philosophy is very simple subject, because last day we discussed philosophy means love of knowledge. Love of knowledge. Technical point of view. When we use this term in Indian philosophy, then in Indian philosophy, this term is called Darshan. Darshan means dekhna, to perceive. If you perceive anything, then you apply your senses. Like, I perceive this whiteboard, I perceive this podium, a lot of beings perceive me. You perceive a lot of things with the support of senses. When you use senses, then you use sense contact with object. Sense contact with object, particular time. But when you are not present in classroom, but if anyone say, there are a lot of things in classroom, but at that time you cannot perceive these things, but you explain a lot of things, so you can say sense contact is very limited term, because after some time you have understanding about classroom. Because this time you cannot perceive this object or these objects, but you can say properly and you explain a lot of things in proper manner. So Indian point of view, Darshan term not only define perception, not only define perceive a lot of things. After some time you have understanding. So Darshan means understanding. This understanding is based on knowledge. So technical point of view, Darshan term define understanding and this term define knowledge. But how we define this knowledge? When we use this term in Western thought, so they also use this term love of knowledge, but Indian philosophy uses this term for understanding. What is the difference between philosophy and Darshan? Western thought use philosophy, but Indian philosophy use Darshan. Never forget, Western thought completely based on materialism. Okay, if you want to define materialistic thing, then materialistic thing you define with the support of sense contact. This is matter, but you define this matter by sense contact. Western thought believe in materialism and they use
sales contact. But suppose that if anyone completely blind, but you cannot say that being has no understanding. So Indian point of view, they do not consider this meaning. Sense contact is means for knowledge, but not everything for knowledge. Indian point of view, Indian philosophy use darshan term. This is a wider phenomena when we compare with Western philosophy. Lastly, we discuss Indian philosophy believe in spirituality, spirit, soul, not based on sense contact. Sense contact by five senses. But we cannot apply senses on spirit, on soul. So Indian philosophy is wider phenomena when we compare with Western philosophy. Western thought is called materialism, and Indian thought is called spiritualism. When we use this term ism, what is the meaning of this ism? Few persons say Marxism, Gandhism, similar as term materialism and spiritualism. If you want to define everything by Gandhian thought, then this thought is called Gandhism. If you want to define everything on the basis of Marx view, this is called Marxism. We compare materialism. If anyone want to define everything completely based on matter, this is materialism. But Indian point of view, everything defined by spirit. So Indian thought is called spiritualism. Okay? Up technical point of view, philosophy consider co-reality. Theek na? Western use philosophy but this philosophy consider core reality is matter. Okay, so Western philosophy is called materialism. So they define every aspect with the support of matter, but Indian point of view, they define every aspect with the support of spirit. Firstly, properly understand what is the core of subject. In physics, we consider, physics consider atom is the supreme reality. Okay? So, we discuss atomism and everything defined by atom. Okay? So, firstly sort out, what is the core of subject? Whole thinking process, if completely based on matter, then this thought is called materialism. If whole thought processing completely based on the spirit, so this is called spiritualism. Okay? Ab technical point of view samjho. Maine kal aapse baat kahi thi. Jinke lecture chhoot gaye ho na, वो लेक्चर विजन आईएएस की वेबसाइट पर पड़ा है और यूट्यूब पर आ जाएगा आज. ठीक ना? जिनकी छूट गए थे कल के लेक्चर, कल जो बातचीत हुई थी वो आप देख सकते हो दोबारा उसे पूरा. टेक्निकली मैंने एक पॉइंट रखा कि सब्जेक्ट पढ़ना शुरू करते हो ना, देयर यू हैव टू टाइप ऑफ क्वेश्चंस, व्हाट एंड हाउ. सर इस विषय में क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है. व्हाट is element part of subject and how is knowledge part of subject. Okay, bilkul light rehna hai class mein, bilkul relax rehna hai. Technical point of view, we have two part in every subject. What and how.
What part is element part of subject? Like physics, atom, biology, like cell, chemistry, carbon, philosophy, Indian philosophy, spirit, Western philosophy, matter. Clear? So every subject consider core reality. If you discuss sociology, then society is the core of sociology. So every subject, first you discuss core of subject. So philosophy also discuss core. So this core part is called what part? In simple word, we can say the element part. If you properly understand what is the element, then you define whole philosophy in proper form. So you properly understand what is the element. Clear? But how we define knowledge part? The knowledge part in philosophy, we discuss this is knowledge and how, in technical point of view, how part discuss knowledge. सिंपल अर्थ मैंने तोड़ा कि विषय में आपको दो ही चीजें पढ़नी है सर, दो बात पढ़नी होगी कि सर इसमें क्या पढ़ें और कैसे पढ़ें. आपको दिख रहा है यहां से क्या और कैसे? तो मैं तोड़ दिया इसको. व्हाट एंड हाउ, व्हाट इज द एलिमेंट पार्ट एंड हाउ इज द नॉलेज पार्ट. अब टेक्निकल, अब सब्जेक्ट में इंटर कर रहे हैं तो फिलोसॉफी इनको कोई ना कोई टर्म दे रहा होगा, ठीक ना. अभी तो मैं सिंपल मैंने बात की what and how, there are two type of questions in every subject. So these questions also discuss in philosophy. In philosophy, this what part, element part, element part is called metaphysics. Metaphysics. Element part of philosophy is called metaphysics. But how we define this element part? So knowledge is essential for this element. So knowledge part of philosophy is called epistemology. So firstly we break to properly understand these terms. तो फिलोसॉफी डिवाइड इन टू पार्ट्स, ओके, मेटाफिजिक्स एंड एपिस्टेमोलॉजी. वेरी लाइट इन दिस सब्जेक्ट, बहुत दिमाग से बिल्कुल लाइट रहना है. आपको हर चीज आती है, बस आपको हम टर्म बस पिरोएंगे, आपको चीजें सब आती होंगी, ठीक ना. एवरीवन प्रॉपर अंडरस्टैंड. और जब तक समझ में ना आए आप लोग क्वेश्चन रेज कर सकते हो मुझसे, लेकिन मैं लेक्चर ऐसे रखता हूँ जिससे कि जो बच्चे दिल्ली में बैठे हैं, पूना में बैठे हैं, हैदराबाद में क्लास कर रहे हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक ना. आपको कोई क्यूरियोसिटी रहे सवालों की ना, तो आप क्लास के बाद बिल्कुल पूछना, और जब तक चाहो तब तक पूछना. जो बच्चे अन सेंटर्स पर हैं वो भी समझें, क्लास के बाद वो फ़ोन करके पूछ सकते हैं अपने एक्सपर्ट से, या ग्रुप में बातचीत कर सकते हैं, ठीक ना. देखें जरा, तो फिलोसफी डिवाइन टू पार्ट्स, एलिमेंट पार्ट एंड नॉलेज पार्ट. एलिमेंट पार्ट इज मेटाफिजिक्स एंड नॉलेज पार्ट इज एपिस्टेमोलॉजी. अब टेक्निकली समझे, एलिमेंट मेटाफिजिक्स, दिस टर्म इन रियलिटी मेड ऑफ टू टर्म, मेटा एंड फिजिक्स. मेटा मीन्स बियॉन्ड, ओके, बियॉन्ड फिजिक्स. साइंस के हैं इसमें सभी लोग समझते हैं, फिजिक्स क्या है, व्हाट इज फिजिक्स. इन सिंपल वर्ड्स यू कैन से व्हिच इज फिजिकली परसीव्ड, दैट इज फिजिक्स. फिजिकली परसीव्ड थिंग्स कंप्लीटली बेस्ड ऑन सेंस कॉन्टेक्ट. इफ यू अप्लाई योर सेंस एक्सपीरियंस, दैट इज फिजिक्स, ओके. बट इन फिलोसॉफी वी डिस्कस मेटाफिजिक्स, बियॉन्ड सेंस, okay. In philosophy, in metaphysics, we discuss beyond sense reality. In philosophy, we discuss
बियॉन्ड सेंसियलिटी, लाइक एज सोल, लाइक एज गॉड. तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू, फ्यू पर्संस डिस्कस इन मेटाफिजिक्स लाइक इंडियन फिलोसॉफी, दे बिलीव इन सोल, दे बिलीव इन स्पिरिट. ठीक ना, इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू दिस टेक्निकल टर्म इज कॉल्ड आत्मा. ओके, कुछ लोगों को मजा ही नहीं आता आत्मा आत्मा ऐसा, बोले ईश्वर सबसे बड़ी चीज है साहब, ईश्वर के बिना तो कुछ नहीं. अरे हमारी आत्मा को भी तो ईश्वर ने ही बनाया है ना, वाई वी कैन नॉट बिलीव इन गॉड. सब कुछ उसका ही किया धरा है, तो गॉड इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग. सो एवरीथिंग डिफाइंड बाई गॉड. सो मेटाफिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू, एट ऑफ थिंकर्स, दोज हु बिलीव इन थियोलॉजी, दोज हु बिलीव इन थीज्म. एक टर्म मैंने और यूज किया आपसे, थीज्म. थीज्म, थीज्म शब्द बेसिकली मेड ऑफ थियोस, थियोस मीन्स गॉड. इफ होल थ्योरी आई होल डिस्कशन कंप्लीटली बेस्ड ऑन गॉड, दिस इज थीज्म. ठीक ना, अब गॉड की बात करेंगे ना, देन यू कैन नॉट अप्लाई योर सेंसेस. सो इन मेटाफिजिक्स वी डिस्कस गॉड, इन मेटाफिजिक्स वी डिस्कस सोल. ओके, इतना. तो फिलोसॉफी ने क्या किया, मेटाफिजिक्स में किसी ने तो सोल को रख लिया, स्पिरिट को रखा, एंड फ्यू पर्संस बिलीव इन गॉड. अब टेक्निकल समझो, इफ एनी वन बिलीव इन स्पिरिट देन कॉन्सेप्ट इज कॉल्ड स्पिरिचुअलिज्म. ओके, If anyone believe in theos, if anyone believe in God, then concept is called theism. Okay? So in metaphysics point of view, a lot of persons discuss about God, a lot of persons discuss about spirit. Okay? What is a spirit? Abhi discuss karenge what is a spirit. Firstly, you understand this thing. A spirit, we cannot define this term. As a sense of experience, we cannot define, we cannot apply your, we cannot apply our eye, we cannot apply our ear, you know, we cannot apply tongue, you know? So we cannot say about soul by this tongue, okay? We cannot apply. After some time, we discuss these technical term in philosophy, like as atom, okay? Technical point of iski query rahi, to samjhe zara, iska puchna hai ki, sir, is spirit kya hai? What is the soul? ठीक ना, अभी आ ही रहे इसी टर्म पर ही आते हैं. ठीक ना, तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू में अभी आते हैं इस टर्म पर. ठीक ना, या सोल कह सकते हैं. तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू में समझेंगे इस टर्म को. फिलहाल तो इतना समझ ही सकते हैं कि वी कंपेयर दिस टर्म एज ए एटम. ओके, मैंने कल समझाया था, हर सब्जेक्ट का कोर है, वो कोर लगभग सबके एक जैसे ही होते हैं. कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना शुरू करो ना, तो सबके कोर एक जैसे ही होते हैं. जैसे मैंने कहा फिजिक्स, इन फिजिक्स इफ वी डिस्कस एटम, देन लास्ट डे वी डिस्कस. अभी आते हैं इस टर्म पर, पूरी तरह से हम बातचीत ही करेंगे, क्योंकि हम आपको सिलेबस पर ले चल रहे हैं आपकी. ठीक ना, अभी आ रहे हैं मेटाफिजिक्स. तो एलिमेंट है तो बताना भी तो पड़ेगा ना. तो एपिस्टोलॉजी टर्म, एपिस्ट मीन्स नॉलेज, लॉजी मतलब लॉजिक से बना हुआ टर्म हुआ, नॉलेज पार्ट इज एपिस्टर्म डिफाइन नॉलेज. अब यहां पर एक पॉइंट समझो, जब भी आप इंडियन फिलोसॉफी को पढ़ना शुरू करोगे या बड़े टीचर के पास जाओगे, तो बड़ा टीचर कहेगा देखो बेटा पहले कुछ दिन मेरी बात सुन लो. ठीक ना, हमेशा ध्यान रखो, पहले मानो, कुछ दिन तो मानो कि फिलोसॉफी इज वेरी इंटरेस्टिंग. आफ्टर सम टाइम यू रियलाइज, अरे पहले साहब हम जानेंगे फिर मानेंगे. देयर आर टू टाइप ऑफ थॉट, कुछ कहेंगे मान लेते हैं, लेकिन कुछ कहेंगे साहब हम पहले जानेंगे फिर मानेंगे. ठीक ना, मानो फिर जानो, या जानो फिर मानो, देयर आर टू टर्म. When we discuss Indian philosophy, then Indian thinker always say, firstly, mano, phir jano. But when we discuss Western philosophy, then they firstly say,
फर्स्टली वी जानो फिर मानो. क्लियर. जानना मीन्स हो गया नॉलेज, मानना मीन्स हो गया मेटाफिजिक्स. तोड़ते हैं टर्म को. इन वेस्टर्न फिलोसॉफी एपिस्टोलॉजी फर्स्ट, ठीक ना, आफ्टर दैट दे डिस्कस मेटाफिजिक्स. बट इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू मेटाफिजिक्स फर्स्ट आफ्टर दे डिस्कस एपिस्टोलॉजी. आत्मा के बारे में पूछा ना इसने, सर आत्मा क्या है, पहले आत्मा मानो फिर खोजेंगे उसे कि आत्मा कैसे मिलेगी. ईश्वर, पहले ईश्वर मान लो साहब, फिर तो कहेंगे आप प्रे करो उसको, अर्चनम वंदनम सेवनम दास्यम, अर्चना करो वंदना करो दास भर को, आई एम कंप्लीटली सरेंडर टू गॉड, द्वार पड़ा तेरे, ठीक ना. अब कुछ नहीं होगा ईश्वर, तुम ही नैया पार लगाओगे इफ यू कंप्लीटली सरेंडर टू गॉड. इफ यू कंप्लीटली सरेंडर टू गॉड देन यू नो व्हाट इज गॉड, अदरवाइज यू कैन नॉट अंडरस्टैंड गॉड. ओके. टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू इंडियन फिलोसॉफी फर्स्टली डिस्कस मेटाफिजिक्स, आफ्टर दैट इंडियन फिलोसॉफी डिस्कस एपिस्टेमोलॉजी. क्लियर सभी को इतना पॉइंट. अब देखो जरा, इंडिया ने तो पॉइंट रखा, इस पॉइंट पर तो इंडियन एंड वेस्टर्न फिलोसॉफी बोथ आर सेम. चलो माना तो दोनों ही नहीं मान लिया ना, एक ने पहले माना एक ने बाद में माना, माना तो. बट इंडियन फिलोसफी नॉट डिफाइन these things only in philosophy. Indian philosophy always consider metaphysics and epistemology both for axiology, both for values, both for life. वेस्टर्न फिलोसफी तो रुक गई इस पॉइंट पर, इंडियन फिलोसफी ऑलवेज डिस्कस फिलोसफी इज पर्पजफुल. इफ फिलोसफी नॉट डिफाइन लाइफ दैट इज नॉट फिलोसफी. सो होल इंडियन फिलोसफी डिफाइन लाइफ. सो इफ यू प्रॉपरली अंडरस्टैंड इंडियन फिलोसफी, लाइफ इज वेरी प्रैक्टिकल आस्पेक्ट. सो इफ एनीवन से Indian philosophy impractical, if anyone say Indian philosophy discuss hypothetical thought, Indian philosophy is imaginary thought, then that being not properly understand. If you properly understand what is the purpose in Indian philosophy, purpose is life. So Indian philosophy always define way of life. इंडियन फिलोसॉफी का एक पर्पज है, दैट पर्पज इज वे ऑफ लाइफ. आपको बहुत से लोग मिलेंगे कहेंगे वेस्टर्न फिलोसॉफी इज लॉजिकल फिलोसॉफी, ठीक ना. इंडियन फिलोसॉफी इज नॉट लॉजिकल, दे डू नॉट प्रॉपर अंडरस्टैंड अबाउट इंडियन फिलोसॉफी, ठीक ना. बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, हम इंडियंस अपनी फिलोसफी ग्लोरीफाई नहीं करेंगे तो क्या ब्रिटिशर्स करेंगे कि अमेरिकन्स करेंगे, ठीक ना. इसलिए हम फर्स्टली आपसे डिस्कस करते हैं इंडियन फिलोसफी को. हमारी फिलोसफी वर्ल्ड में सबसे ऊपर है, बस हमने जाना ही नहीं अपनी इस फिलोसफी को, ठीक ना. एवरी एस्पेक्ट प्रॉपरली डिस्कस लाइफ. अभी हम आपको टर्म लेकर चलते हैं, ठीक ना. एक एक पॉइंट क्लियर करते चलना है. मैंने इतना पॉइंट रखा कि वेस्टर्न फिलोसफी डिस्कस metaphysics and epistemology, but Indian philosophy not only discuss metaphysics and epistemology, but they define purpose of epistemology in metaphysics. Indian philosophy consider metaphysics and epistemology for life. They define what is the purpose of philosophy. If philosophy is consistent with life, then you consider philosophy, otherwise you cannot consider philosophy. If you believe in life, this is the practical aspect of philosophy. So no one can ignore it. इसलिए इसको कोई ignore कर ही नहीं सकता है. इसलिए इतने westerns होते हैं, life को फिर से manage करने आते हैं ना, तो India की तरफ ही भागते हैं. अभी हम बात करें
कैसे इंडियन फिलोसफी लाइफ को मैनेज कर रही होती है, ठीक ना। हमें पता नहीं होता कि हमारे पास इतना थॉट है, कंक्रीट थॉट इंडियंस के पास है, ठीक ना। मैंने दो ही पॉइंट अभी ओपन किया आपको, मेटाफिजिक्स, दो टर्म यूज़ किया अभी, मेटाफिजिक्स, एपिस्टोलॉजी एंड एक्सियोलॉजी। यही पार्ट आपका थोड़ा घूम फिर कर पेपर फोर्थ में पहुंच जाता है, ठीक ना। हम लोग डिस्कस करेंगे। कोर पॉइंट में से मैंने इतना रखा, सब्जेक्ट डिवाइन टू पार्ट्स, व्हाट एंड हाउ, व्हाट इज एलिमेंट पार्ट, एलिमेंट पार्ट इज मेटाफिजिक्स, बट हाउ वी डिफाइन दिस एलिमेंट पार्ट, दिस इज एपिस्टोलॉजी, एपिस्टोलॉजी इज नॉलेज, ठीक ना। इंडियन वेस्टर्न फिलोसफी बोथ डिस्कस मेटाफिजिक्स एंड एपिस्टोलॉजी, ओके, बट इंडियन फिलोसफी आल्सो डिस्कस एक्सियोलॉजी आल्सो, ठीक ना। लेकिन इंडियन फिलोसफी इससे थोड़ा आगे निकलती है और एक पॉइंट पर आगे निकल जाएगी। अब टेक्निकली टर्म इज सोल, इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू दिस टर्म इज आत्मा, ठीक ना। टेक्निकली दिस टर्म इज आत्मा, क्यों कोर पकड़ाने की कोशिश की जाती है हर सब्जेक्ट में। कोर पकड़ते ही हम हर चीज को डेराइव कर सकते हैं पूरे सब्जेक्ट को। तो इंडिया ने जो अपना इस कोर को पकड़ने की कोशिश की, तो कोर को पकड़ने की नॉलेज चाहिए ना, जो हम समझा रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग चाहिए होगी आपको, नॉलेज चाहिए होगी, तभी तो कोर पकड़ोगे ना, टेक्निकली समझो। तो इंडियन फिलोसफी या इंडियन फिलोसफिकल थॉट या इंडियन थिंकिंग प्रोसेस स्टार्ट विथ वेदास। हमारी जो थिंकिंग प्रोसेस है स्टार्ट विथ वेदास। हमने सोचना शुरू किया प्रॉपर मैनर में, ठीक ना, प्रॉपर मैनर सोचना शुरू किया। आपने थोड़ी हिस्ट्री पढ़ रखी होगी, इन ऋग्वैदिक थॉट देयर आर ए लॉट ऑफ बीइंग्स, ए लॉट ऑफ पर्संस, दे बिलीव इन मैनी गॉड, बट दे प्रे टू गॉड फॉर फिजिकल प्लेजर, दे वांट ए लॉट ऑफ थिंग्स। जैसे हम लोग भी आजकल जाते हैं ना, मंदिर जाते हैं, गणेश जी के मंदिर चले गए, दुर्गा जी के मंदिर चले गए, अरे प्रभु कल परीक्षा, परीक्षा हम पास कर देना, ठीक ना, नहीं तो मेरी लॉटरी ही लग जाए। तो इन वैदिक पीरियड, ऋग्वैदिक पीरियड, देर आर टॉप मंत्रास, दीज मंत्रास फॉर अटेन फिजिकल फिजिकल प्लेजर, बट द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ इंडियन थॉट प्रोसेसिंग, this thought start in 1500 BC everyone note very well Rigvedic period start in 1500 BC okay Ved term in reality made of Vid Vid means is bolta vidwan knower knowledge being This term in reality made of vid. Vid means knowledge. So technical point of view, Indian philosophy start with knowledge. But in Rigvedic period, there are a lot of mantras. These mantras for hymns, for rituality. मंत्र तो थे वेदों में, ऋग्वेद में बहुत सारे, जिन्हें जाना तो नॉलेज के लिए चाहिए था, टर्म तो ये कह रहा था, बट इनसे तो हो रही थी रिचुअलिटी, कर्मकांड हो रहा था इनसे साहब। तो टेक्निकली दिस टर्म नॉट डिफाइन प्रॉपर फॉर्म ऑफ नॉलेज। रूट में तो नॉलेज बता रहा है, लेकिन हो कुछ और रहा है इससे। अब क्या आपने पढ़ा होगा ऋग्वेदिक पीरियड में, इफ यू वांट मैक्सिमम प्लेजर देन यू कम यू मैक्स यू पार्टिसिपेट मैक्सिमम इन हिम्स, जितना यज्ञ करोगे उतना मिलेगा, जितना यज्ञ किया उतना मिलेगा,
तो यज्ञों को बढ़ावा मिलेगा ना, हिम्स को बढ़ावा मिलेगा ना, एक्सपेंशन ऑफ हिम्स। तो एक प्रॉब्लम आनी थी इसमें। तो फिर तो टेक्निकली वेद आर टर्म फॉर नॉलेज, बट दिस वेद आर टर्म इज डेविएटेड एंड दिस टर्म फॉर रिचुअलिटी। एवरीवन नॉट एक्सेप्ट दिस टर्म इन दिस फॉर्म, बट फ्यू पर्सन्स कंप्लीट डेविएट दिस टर्म। ठीक ना, इन इंडियन कल्चर हिम्स आल्सो पर्पसफुल। ठीक ना, उस यज्ञ का एक महत्व होता है, एक उसकी इम्पोर्टेंस है, लोग समझते नहीं हैं उसको। उसका पर्पज होता है कि भाई हम अपनी एक बुराई उस आग में जला रहे हैं, लेकिन ऐसा तो करते नहीं यज्ञ करते समय, पूजा करते समय। आज दो अगरबत्ती लगाई थी, अब कल चार लगाएंगे, शायद ईश्वर ज्यादा खुश हो जाएगा हमसे। उसका पर्पज ही नहीं समझते हैं, आखिर पूजा कर क्यों रहे हैं ना, प्रे का पर्पज ही नहीं समझते हैं। कितना जोर से माइक बज रहा है और पड़ोसी को डिस्टर्ब हो रहा है, मैक्सिमम से पता लग गया मैं पूजा कर रहा हूं। कबीर कहते नहीं है वो, क्या खुदा बहरा हो गया है क्या जिसे सुनाई नहीं देगा, इतना बड़ा माइक लगा लिया तुमने। ठीक ना, जितना बड़ा कर्म कांड करेंगे सोचते उतना बड़ा फल मिलेगा। दिस इज नॉट रियल फॉर्म ऑफ नॉलेज, दिस नॉट, ये नॉलेज नहीं होती कैसी भी, ना ही ये पर्पसफुल होता है। बोले पत्थर पूजने से भगवान मिल जाते तो मैं पहाड़ पूजा था। ठीक ना, बड़ी अच्छी बात कहते हैं हिंदी के जो पोइट होते हैं, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़। बोले पहाड़ पूजने से कुछ नहीं, घर की चाकी भली पीस खाए संसार। बोले जो चकिया है ना, जो गेहूं पीसती है, जो उससे फिर आटा बना, वो बेटर देन इस पत्थर से। ऐसा उन्होंने कहा, प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ देखें जरा। तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ वेद डिफाइन इन रूट कॉज दिस टर्म डिफाइन नॉलेज, बट दिस नॉट फॉर नॉलेज। फ्यू पर्सन्स कंप्लीट डेविट दिस टर्म एंड दिस टर्म कन्वर्ट इन रिचुअलिटी। And rituals after some time completely convert human thought in superstitious thought, a lot of dogmas they completely deviate human mind. Vedas are purposeful, but Vedas completely based on Western interest for few persons. Selfish person completely deviated these terms. Why they convert this term in rituals form? Our Vedic knowledge in poetic form. This poetic form in Sanskrit. So common people cannot understand proper form of knowledge. मैंने इस मंत्र बोलना शुरू किया, ए सामना विद्या तपो न दानम ज्ञानम न सीनम गुणो न धर्म ते मृत्यु लोके व्यवहार भूता मनुष्य रूपिण मृगाश्रंति। कुछ समझ में नहीं आया लेकिन बोल के चले गए। ठीक ना, फिर बोल दिया, यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा शास्त्रम तस्य करोति किम्, लोचनाभ्याम विहीन से दर्पणा किम कृषति। सर क्या बोल रहे हो, गा तो चले जा रहे हो, कुछ बता तो दो क्या मीनिंग है। तो कितना सुंदर मीनिंग था, इफ यू डू नॉट अंडरस्टैंडिंग, यू हैव नॉट डू नॉट अंडरस्टैंड एनीथिंग, यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा, देन स्क्रिप्चर्स कैन नॉट डू, शास्त्र कुछ भी नहीं कर सकता है। इतने पुराण कुरान गीता रखे हैं लेकिन समझ नहीं आई ना, तो सब बेकार। शास्त्रम तस्य करोति किम्, ये बात बिल्कुल वैसी ही है, लोचनाभ्याम विहीन से, जिसके पास आंखें ही ना हो उसके लिए मिरर क्या कर सकता है। अंडरस्टैंडिंग होनी जरूरी है। सुबह उठ के गए देखा रे, तो बार बार मिरर साफ करते रहते हैं, गंदा है गंदा है गंदा है, अब देखा ही नहीं, खुद का ही मुंह गंदा था, समझा ही नहीं। तो फर्स्टली अंडरस्टैंड, इंडियन फिलोसफी कंप्लीटली फोकस ऑन अंडरस्टैंडिंग। समझो कहां गंदगी हो गई,
तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू वेदास नॉलेज इन पोएटिक फॉर्म, पोएटिक फॉर्म इज नॉट सिंपल फॉर्म ऑफ नॉलेज. इफ आई कन्वे दिस नॉलेज इन प्रोज फॉर्म देन वी अंडरस्टैंड. सो दिस पोएटिक फॉर्म एक रिक्वायरमेंट भी थी. क्या रिक्वायरमेंट थी भाई? वेद दो नॉलेज के लिए होने चाहिए थे, हो गए रिचुअल्स के लिए. तो स्कोर को ठीक करना पड़ेगा ना, इस स्कोर को सुधारना पड़ेगा. यानी कोर मिसगाइड कर रहा है फिर तो. वो बता तो सही रहा था लेकिन लोगों ने कन्वर्ट कर दिया अपने हिसाब से इसको. तो वेदास टर्म इन प्रोज फॉर्म इन एक्सप्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू वेदास कन्वर्ट इन ब्राह्मण. थोड़ा बड़ा लिखते हैं. ठीक ना, ब्राह्मण. ब्राह्मण मींस मतलब बुकिस फॉर्म, ऐसे समझो. ऐसे एक किताब थी वो समझ में नहीं आ रही थी पोएटिक फॉर्म, तो पोएटिक फॉर्म को प्रोज फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया. अब जैसे मैंने भी संस्कृत में कहा आपसे कुछ, फिर मैंने एक्सप्लेन किया तो बात तो क्लियर हो गई. बट आफ्टर सम टाइम इफ यू थिंक अबाउट दिस देन यू प्रॉपर अंडरस्टैंड व्हाट टीचर्स. कुछ समय बाद जब आपने घर में बैठकर सोचा कि सर ने जो बताया था ठीक था. इफ नॉलेज कन्वर्ट इन थिंकिंग फॉर्म, नॉलेज इन पोएटिक फॉर्म इज वेदास, नॉलेज कन्वर्ट इन प्रोज फॉर्म दिस इज ब्राह्मण. बट इफ नॉलेज कन्वर्ट इन थिंकिंग फॉर्म दिस इज अरण्यक. आपने पढ़ा होगा हिस्ट्री में लेकिन सही से जानो कैसे होते हैं सब. ठीक ना, दिस टेक्निकल टर्म, एक हिंदी का टर्म होता अरण्य. अरण्य का मतलब होता जंगल, फॉरेस्ट. अरण्य का गो टू फॉरेस्ट. अरे गो टू फॉरेस्ट का सिंबॉलिक फॉर्म है ये. ठीक ना, गो टू इन लोनलीनेस. जब अकेले होगे ना तभी तो सोच पाओगे. अभी नहीं घर गए सर ने आज जो पढ़ाया था म्यूजिक बजाकर पढ़ते रहते हैं, ऐसा नहीं करना है. ठीक ना, जब आपने आपको स्पेस दोगे सोचोगे ना तब तो बात क्लियर होगी ना. इफ नॉलेज कन्वर्ट इन थिंकिंग फॉर्म दैट इज अरण्यका. बात एक ही चल रही, ध्यान रखो. थी तो नॉलेज ही, लोग लेकिन उसको मिसगाइड कर रहे थे. वेदास डिफाइन नॉलेज, ब्राह्मण टर्म आल्सो डिफाइन नॉलेज. भी इनको भी ब्रेक करेंगे टर्मों को. ठीक ना, दिस द प्रोज फॉर्म. ओके, दिस प्रोज फॉर्म जो भी था, इफ नॉलेज कन्वर्ट इन थिंकिंग फॉर्म. अफसोस तो लिया, समझ में भी आ गया. बट ए लॉट ऑफ थिंग्स यू कैन नॉट अंडरस्टैंड. भाई मैंने समझा भी दिया, आपने सोच भी लिया, कुछ बातें समझ में नहीं आई. सर ने समझाया तो मैं समझ में तो बहुत कुछ आया लेकिन कुछ समझ में नहीं आया. देन अगेन आफ्टर सम टाइम यू गो टू टीचर. लास्ट में दिख रहा है लास्ट लाइन, ऊपर लिखता हूं मैं. उपनिषद, आपने थिंकिंग किया और आपको कुछ चीज समझ में नहीं आई. देन नेक्स्ट डे यू गो टू टीचर. ठीक ना, टीचर डिफाइन ए लॉट ऑफ थिंग्स, टीचर एक्सप्लेन लॉट ऑफ थिंग्स इन कन्वर्सेशन मेथड. कन्वर्सेशन फॉर्म इज द क्लियर फॉर्म ऑफ नॉलेज. जब हम आपसे बातचीत करते हैं ना तब ज्यादा क्लियर होता है ना चीजें. उपनिषद इज द कन्वर्सेशन फॉर्म ऑफ नॉलेज. इसलिए समझो, इफ नॉलेज नॉट कन्वर्ट इन कन्वर्सेशन फॉर्म दैट इज नॉट फॉर्म ऑफ रियल नॉलेज फॉर्म. जब तक हम सीखी हुई चीज से बातचीत ना कर सकें वो नॉलेज नहीं होता है.
So always understand this thing. Knowledge in real form is conversion form of knowledge. समझ सकते example से. वो अर्जुन किंड से पूछ रहा था ना बार बार, बताओ ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये क्या होता है. तब कृष्ण एग्जाम्पल्स देते थे समझाने के लिए. टीचर यूज ए लॉट ऑफ एग्जाम्पल्स फॉर क्लियरिटी. जितनी एग्जाम्पल्स देके बात करेंगे बातें समझ में आने लगेंगी. जैसे अभी इसने थोड़ी देर पूछा कि सर ये सोल क्या है, स्पिरिट क्या है. अब देखो समझाते हैं थोड़ी सी बात कन्वर्सेशन से. हमारे उपनिषद्स में जितने भी कॉन्सेप्ट थे उनको कन्वर्सेशन के थ्रू समझाया गया. ये बहुत अच्छा डिस्कशन है. दो इंटेलेक्चुअल हैं, हस्बैंड वाइफ हैं, या गोल्क और उनकी पत्नी मैत्रेयी, आपस में बातचीत कर रहे हैं. मैत्रेयी याज्ञवल्क्य से पूछती हैं व्हाट इज सोल. तो अपने इंडिया का कल्चर होता है पहले बताते नहीं जल्दी, कहते सोचो क्या है, व्हाट इज सोल. तो जब जवाब नहीं दिया याज्ञवल्क ने थोड़ी देर तक, तो मैत्रेयी ने खुद ही कहना शुरू कर दिया, बॉडी इज सोल. तो याज्ञवल्क ने बात काट दी उनकी, बोले बॉडी इज कंपोजिट रियलिटी, बॉडी इज कंपाउंड एंड एवरी कंपाउंड मेड ऑफ ए लॉट ऑफ एलिमेंट्स एंड कंपाउंड कंप्लीट डिमनेसेस आफ्टर सम टाइम. उन्हें समझ में आ गया कि सोल तो ये नहीं हो सकती. दे अंडरस्टैंड. कुछ देर फिर सोचा मैत्रेयी ने, फिर पूछा अवर सेंसेस इज सोल. फिर जवाब नहीं दिया, बोले सेंसेस आर पार्ट ऑफ बॉडी एंड सेंसेस टू वर्ड्स ऑब्जेक्ट. हमारी सेंसेस ना ऑब्जेक्ट की तरफ भागती. ये कान है ना अच्छे से अच्छा म्यूजिक सुनना चाहते हैं, चाहे वो हनी सिंह का ही क्यों ना हो, ठीक है ना. हाँ जीव अच्छे से अच्छा टेस्ट करना चाहे, हाँ किसी को खराब भी लग सकता है कोई बात नहीं, ठीक ना. हाँ किसी को अच्छा भी लग सकता है ये भी जानो, ठीक है. अब वो चार बोतल बोर्ड का कहा, किसी को अच्छा लगा और किसी को खराब लगा, ऐसी बात क्यों कर दी सुबह सुबह हैं. ऐसा तो नहीं करना चाहिए था, जैसे तैसे रात से सुबह उतारी थी फिर चार बोतल बोर्ड का है? ये तो गाला ठीक ही नहीं अपने आप में. तो फिलहाल तो टेक्निकली वापस आते हैं पॉइंट पर कि बाय कन्वर्सेशन. तो अगेन मैत्री आस्क कि दिस सेंसेस कंसिडर एज ए सोल. Senses always towards object. If senses towards object, then we cannot say these things independent. अगर हम किसी पर depend हो गए ना तो यानी हम complete नहीं है technically समझो. But soul is absolute. तो नहीं बात भी समझ में आ लगी कि sense cannot be considered as a soul. तो उनका एक पॉइंट ये भी हट गया, बॉडी इज नॉट सोल, साइंस इज नॉट सोल. फिर थोड़ी देर सोचा मैत्रेयी ने, फिर सवाल पूछा और माइंड इज सोल. तो याज्ञवल्क्य ने फिर काट दिया, बोले माइंड ऑलवेज डेविएटेड. समटाइम्स माइंड थिंक आई वांट कंप्लीट रेस्ट टुडे, ठीक ना. समटाइम्स माइंड थिंक Why we cannot enjoy this life in properly? क्यों पढ़ते हैं, घूमते हैं, घूमने में ज़्यादा मज़ा आता है. जैसे तैसे मन हुआ तो पढ़ लिया, अरे पढ़ना तो बड़ा ही थकाने वाला होता है काम, ठीक ना. तो माइंड तो कभी इधर कभी उधर, एलर्ट डेविएशन इन अवर माइंड. मैं आपसे कहूँ सिर्फ 5 सेकंड अपने माइंड को रोकना ना तो ऐसे भागेगा, चलो भागो चलो यहाँ से. माइंड ऑलवेज डेविएटेड अस. तो माइंड नॉट कंसिडर एज ए सोल. माइंड हमेशा ही भागता रहता है. मन में हो रहा चलो क्लास खत्म हो तो चलेंगे आज कोई मूवी देखने चलेंगे, एक क्लास में बैठे रहोगे, यू बॉडली प्रेजेंट इन क्लासरूम, बट माइंड सोचो मत उसका कहाँ कहाँ जा रहा होगा. अभी फिलहाल क्लास में ले आते हैं उसे माइंड. तो मैत्री अंडरस्टैंड माइंड कैन नॉट कंसिडर एज ए सोल. थोड़ी देर और सोचा इंटेलेक्ट, बोले बुद्धि. इंटेलेक्ट इज सोल. तो याज्ञवल्क्य ने फिर काट दिया, बोले इंटेलेक्ट नॉट कंसिडर एज ए सोल.
बोली बुद्धि कम से कम दो विकल्प तो दे देते, व्हाट ऑट टू बी डन एंड व्हाट ऑट टू बी नॉट डन, यानी इंटेलेक्ट नॉट डिफाइन रियलिटी। अभी बात भी करेंगे आपसे, जो हमारी बुद्धि होती है अपने हिसाब से आर्गुमेंट क्रिएट कर लेती है, अगर समझ में आ गया तो ठीक है अच्छा सब्जेक्ट है, समझ में नहीं आया तो खराब सब्जेक्ट है, ठीक ना। इंटेलेक्ट तो बड़ा ही तेज है इंसान का, अपने हिसाब से आर्गुमेंट क्वाइन कर लेता है। तो इंटेलेक्ट आल्सो नॉट प्रॉपर फॉर्म ऑफ सोल। तो अब मैत्री क्लियर होने लगा, बॉडी इज नॉट सोल, सेंसेस आर नॉट सोल, माइंड इज नॉट सोल, इंटेलेक्ट इज नॉट सोल। फिर पूछ ही रही, आप तो बताओ क्या है, ये तो नहीं है। याग बल्क ने मुस्कुराते हुए कहा, हु इज नोइंग, कौन जान रहा है, हु यूज दिस सेंसेस, ये बॉडी को कौन यूज कर रहा है, इन सेंसेस को कौन यूज कर रहा है, आपके माइंड को कौन यूज कर रहा है, आपके इंटेलेक्ट को कौन यूज कर रहा है। याग मैत्री के समझ में आने लगा, सब्जेक्ट जो है, जो नोअर जो है, जो जानने वाला है, जो सीख रहा है, जो प्रश्न पूछ रहा है ना, नोअर इज सोल, कॉन्शियसनेस इज सोल। तभी तो कहते हैं ना, मैंने कल भी कहा था, अलर्ट योर कॉन्शियसनेस देन टेक योर डिसीजन। कॉन्शियसनेस इज सोल, नोअर इज सोल, सब्जेक्ट इज सोल। तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू, इफ इंडियन फिलोसफी डिफाइन नॉलेज, सो दे कंसिडर नॉलेज ऑलवेज कंसिडर इन कन्वर्सेशन फॉर्म। जब तक नॉलेज कन्वर्सेशन पर नहीं आएगी, ध्यान रखो, तब तक वो नॉलेज नहीं है। अपना इंडियन थॉट बिल्कुल क्लियरिटी में बता चुका है इस चीज को, नो वन कैन, इस बात को कोई काट ही नहीं सकता है। जैसे अपने क्लियर किया गया, देखो जरा, पोएटिक फॉर्म नहीं डिफाइन कर पाएगा इतना, ये सब बात एक ही है। वेद भी वही बात कहता है, ब्राह्मण भी वही बात कहता है, अरण्य की बात वही कहता है, उपनिषद भी वही बात कहता है। बस क्या हुआ कि पोएटिक फॉर्म समझ में नहीं आया, प्रोज फॉर्म थोड़ा और समझ में आया, थिंकिंग से और क्लियर हुआ, बट आफ्टर सम टाइम दिस थॉट कन्वर्ट इन कन्वर्सेशन फॉर्म, दिस इज उपनिषद। इन टर्मों को ब्रेक करते हैं और क्लियर हो जाएंगे। उपनिषद, दिस टर्म इन अल्टीमेट ऑफ थ्री टर्म, उपनी एंड सद। उप मतलब उपस्थित होना, टू प्रेजेंट, ये प्रीफिक्स है बेसिकली, ठीक ना। उपनी एंड सद, टू प्रेजेंट, नियर टू टीचर। सद मतलब बैठ जाना या प्रेजेंट हो जाना, टू प्रेजेंट नियर टू टीचर, क्यों प्रेजेंट हो जाओ। इंडियन फिलोसफी डिफाइन नो टीचर इज सिंबल ऑफ नॉलेज, गुरु बोलते ना, जो अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाए उसको कहा जाता है अपने टीचर है गुरु, ठीक ना। डार्कनेस टू लाइटनेस, दैट बीइंग हु प्रॉपरली डिफाइंड, दैट इज टीचर। तो टेक्निकल, व्हेन यू प्रेजेंट, व्हेन यू प्रेजेंट नियर टू टीचर एंड विद टीचर यू कन्वर्सेशन स्टार्ट, देन यू क्लियर इन एवरी कॉन्सेप्ट। जब टीचर के पास जाकर बैठ जाओगे ना, तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जैसे मतलब कल मैंने कहा ना, दिस सब्जेक्ट इज ट्रेडिशनल सब्जेक्ट, बिकॉज प्योर फॉर्म ऑफ नॉलेज इज उपनिषद। सो फर्स्ट यू प्रेजेंट, आपको प्रेजेंट करना है टीचर के सामने, तो आपको बातचीत से वो चीज़ों को समझाता चला जाएगा, ठीक ना। ये पर्पज है सब्जेक्ट का, बेसिकली लेके भी चलता है। जरा इन टर्मों को भी देखते हैं, ब्राह्मण, ब्राह्मण टर्म का मतलब इस कास्ट से मत ले लेना, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, अरे नहीं ये नहीं है ब्राह्मण का मतलब, ठीक ना। ब्राह्मण टर्म इन अल्टीमेट ऑफ ब्रह, ब्रह का मतलब होता है विच हैज एक्सपेंडिंग नेचर, जिसमें बढ़ने की प्रवृत्ति होती है, वही ब्राह्मण है। क्या मतलब, जब क्लास में आए थे ना, 10:10 से क्लास शुरू हुई, अब मान लो
11 बजने वाला है, मुझे नहीं पता टाइम कितना हो रहा है, लेकिन बढ़ गया ना कुछ, एक्सपेंड कर गया ना, विच हैज एक्सपेंडिंग नेचर, दैट इज ब्रह, जो बढ़ता हो ना, तो बढ़ती क्या है, नॉलेज। 2 घंटे बाद आप बहुत कुछ जान जाओगे। हर चीज कम होती जाती है लाइफ में, ये बॉडी, ये हमारे, ये आपकी बॉडी थक जाएगी 2 घंटे बाद, 2.5 घंटे बाद, सर बहुत हो गया आज के लिए, ठीक ना, बट नॉलेज, बॉडी थकेगी, जिंदगी के 2 घंटे कम हो जाएंगे, ठीक ना, लेकिन कुछ चीजें बढ़ जाएंगी। सो इंडियन फिलॉसफी कंप्लीटली फोकस ऑन नॉलेज, इसको बढ़ाओ ना, इसके पास बहुत क्षमता है। बड़ी अच्छी बात कही जाते हैं अपने, सब कुछ बट जाएगा, कट जाएगा, खत्म हो जाएगा, नॉलेज नहीं होगी। बड़ी अच्छी बात कही जाती है अपने, व्यय कृते वर्धते नित्यम, इफ यू हैव एक्सपेंडिंग नेचर, जितना बढ़ाओगे ना उतनी बढ़ती चली जाती, बड़ी खासियत है नॉलेज की। तो जो नॉलेज में मन मतलब रमणे वाला, जैसे होता है रमण कृष्ण, जो अणा शब्द होता है ना, होता है रमने से मतलब, यहाँ पर जो नॉलेज में रमा हो, दैट बीइंग या दैट स्क्रिप्चर इज कॉल्ड ब्राह्मण, ठीक ना, ब्राह्मण नॉलेज को ये भी इंडिकेट कर रहा है। मैं आपको समझा, पूरी की पूरी इंडियन फिलोसफी डिफाइन ओनली वन टर्म, दैट इज ब्राह्मण, ओके, तो ब्राह्मण टर्म डिफाइन नॉलेज। नेक्स्ट टर्म अरण्यक, अरण्य का मीनिंग, टेक्निकली लिटिल मीनिंग लिया है इसका, तो अरण्य का मीनिंग हुआ फॉरेस्ट, बट दिस टर्म इज ऑल्सो पर्पजफुल, दिस टर्म ऑल्सो डिफाइन नॉलेज एस्पेक्ट। टेक्निकली एवरी टर्म डिफाइन ओनली वन थिंग, दैट इज नॉलेज। विद टर्म यूनिटी मेड ऑफ विद, दिस टर्म डिफाइन ऑल्सो नॉलेज। ब्राह्मण टर्म यूनिटी मेड ऑफ ब्रह, दिस टर्म ऑल्सो डिफाइन नॉलेज। अरण्यक, अरण्य इज टेक्निकल टर्म, सिंबॉलिक फॉर्म फॉर नॉलेज। गो टू इन लोनलीनेस, then you properly know what is knowledge. But if knowledge not convert in conversation form, that is not real form of knowledge. So conversation form of knowledge is called Upanishad. So every aspect define only one aspect, that is knowledge. Clear? अब देखें जरा यहां पर point समझो। Upanishad, इतना तो clear हो रहा कि India का हर point knowledge को ही derive कर रहा है। अब समझें जरा इस पॉइंट को, और इतना क्लियर हो, कन्वर्सेशन से ही नॉलेज क्लियर होगी हमें, विदाउट कन्वर्सेशन नॉलेज क्लियर होनी नहीं हमें। कन्वर्सेशन टीचर एंड स्टूडेंट, हाँ ठीक ना, डिस्कशन, ठीक ना, डिस्कस विद टीचर, टीचर से डिस्कस करना है आपको, जो जानता हो नोअर उससे डिस्कस करना है, उसके साथ कन्वर्सेशन करना है, दोस्तों के साथ कन्वर्सेशन नहीं करना है, ठीक ना, हाँ करना तो है, तो उनसे तो आपको बातचीत ही करनी है, टीचर से के साथ कन्वर्सेशन करना चाहिए, तभी तो नॉलेज ट्रांसफर होगी, हीट ट्रांसफर की तरह। चलो थर्मोडायनेमिक्स एग्जांपल दिया, ठीक ना, अगर आप बिल्कुल कोल्ड हो तो हीट के पास जाकर बैठ जाओ तो डीजल ट्रांसफर हो ही जाएगी ना, अपने आप ही कन्वर्ट हो जाएगा, उसका नेचर ही होता है हीट का, ठीक ना, नॉलेज का नेचर ही होता है, अपने आप ही पास हो जाएगी वो, क्लियर। देखें जरा, तो अब ये पॉइंट इसलिए कन्वर्ट हुआ, आप समझ भी सकते हो प्रैक्टिकली, वेदास फॉर नॉलेज बट दे डेविएटेड, बिकॉज वेदास फॉर नॉलेज बट इनिशियल स्टेज वेदास नॉट डिफाइन नॉलेज, सो कन्वर्ट इन रियल फॉर्म ऑफ नॉलेज, दिस इज अ लॉन्ग जर्नी। उपनिषद फाइन इन 1000 BC, ठीक ना, कन्वर्सेशन एंड डिस्कशन मेथड, सो दिस इज द रियल स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ फिलोसॉफी या रियल स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ इंडियन फिलोसॉफी, जहां हम बातचीत करेंगे तभी तो लॉजिक चलेंगे ना, ठीक ना, तो ध्यान रखना प्रीलिम्स में अगर जीएस में सवाल बनता है, अवर कोर इज वेदास, ओके, बट रियल फिलोसॉफिकल स्पेकुलेशन फर्स्टली यू फाइंड इन उपनिषद्स, लेकिन सही मायने में जो स्पेकुलेशन होना है वो उपनिषद में ही होगा,
तो इंडियन टी फिलोसॉफी स्टार्ट विथ उपनिषद. क्लियर ना पॉइंट? तो कॉन्सेप्ट ऑफ सोल या कॉन्सेप्ट ऑफ स्पिरिट फर्स्टली इन प्रॉपर फॉर्म इन कन्वर्सेशन फॉर्म यू फाइंड इन उपनिषद. तो हम जो बात कर रहे हैं स्पिरिचुअलिज्म की, मैंने शुरू किया ना वैदिक मंत्रास फॉर फिजिकल प्लेजर, बट फिजिकल प्लेजर इज नॉट रियलिटी. एग्जाम्पल समझाते हैं बिल्कुल सिंपल एग्जाम्पल से. मान लो रोज मंदिर जा रहे हैं, चलो जयपुर में बड़ा अच्छा मंदिर है मोती डूंगरी का, हम उसी का एग्जाम्पल, भगवान को नाराज नहीं कर रहा हूं वैसे तो, मैं गए और मैं कहा हे प्रभु मेरी 1 लाख की लॉटरी लग जाए. लॉटरी लग गई और 1 लाख रुपए मिल भी गया, बट दैट फ्रूट इज नॉट परमानेंट. बट ह्यूमन बींग वांट परमानेंट फ्रूट, सो स्पेकुलेशन इज स्टार्ट. आफ्टर सम टाइम ह्यूमन बींग रियलाइज परमानेंट थिंग इज नॉलेज. नॉलेज कैन नॉट डिमोलिश, बट हाउ वी डिफाइन दिस नॉलेज इन प्रॉपर फॉर्म. सो दिस डेवलपमेंट इज रिक्वायर, इसलिए डेवलपमेंट करना पड़ा हमें. वेद से हम ब्राह्मण की तरफ मूव हुए, ब्राह्मण से अरण्य की तरफ मूव हुए, अरण्य से उपनिषद की तरफ मूव हुए. अब टेक्निकली ये तो पता लग गया कि नॉलेज बातचीत से होगी, तो बातचीत किस पर होगी? अब पॉइंट ही भी जरूरी है ना. इफ अवर नॉलेज बेस्ड ऑन दिस पोडियम, सपोज दैट, देन दिस पोडियम आफ्टर सम टाइम कंप्लीटली डिमोलिश. मान लो चलो 10 साल चल जाएगा, 15 साल, 20 साल, 50 साल बाद तो खत्म हो ही जाएगा ना ये क्लास भी. हो सकता है एपेक्स मॉल भी ना रहे, हो सकता बना रहे, 100 साल बाद खत्म तो हो ही जाएगा. खत्म तो होना ही ना, मेट लिस्टिंग तो डिस्ट्रॉय होने ही है कुछ समय बाद. इतना तो क्लियर था लोगों को. तो अब उस पॉइंट को खोजना था जो परमानेंट हो. इफ अवर नॉलेज बेस्ड ऑन दिस ऑब्जेक्ट एंड दिस ऑब्जेक्ट कंप्लीटली डिमोलिशेस आफ्टर सम टाइम, देन अवर नॉलेज कंप्लीटली डिमोलिश आफ्टर सम टाइम. सो वी वॉन्ट टू डिफाइन नॉलेज, देन ऑब्जेक्ट ऑल्सो कंसिडर एज ए परमानेंट फॉर्म. पॉइंट पकड़ो जरा. अगर हमें अपनी नॉलेज को स्थायी बनाना है, परमानेंट बनाना है, तो परमानेंट ऑब्जेक्ट लेना पड़ेगा. क्लियर? मान लो हम इस पर डिपेंड हो. अब जैसे मान लो आप हम पर डिपेंड हो, आप क्लास में पढ़ाने आए और हम ही भूल गए क्या पढ़ाना है, तब क्या होगा? बड़ी खराब स्थिति हो जाएगी तब तो. तो टेक्निकली समझना पड़ेगा कि भाई एक ऐसा एलिमेंट होना चाहिए जो परमानेंट हो टेक्निकली. सो एवरी उपनिषद कंसिडर ए टेक्निकल टर्म, दैट टेक्निकल टर्म इज आत्मा, दैट इज सोल, दैट इज स्पिरिट. ठीक ना? दैट इज आत्मा. अब इसको डिफाइन करना है. इतना तो पता लग गया आत्मा क्या है, इतना तो आप लोग बातचीत समझ ही रहे होंगे. आत्मा शरीर नहीं है, हमारे सेंसेस नहीं है, बॉडी नहीं है, सेंसेस नहीं है, माइंड नहीं, इंटेलेक्ट नहीं है. ठीक ना? कुछ लोग ईगो को भी सोल समझ, ईगो भी नहीं है सर, ईगो तो जोड़ने का काम करता है. तो टेक्निकली इतना तो क्लियर हो गया. अब इस पॉइंट को डिस्कस करना था. देखें जरा. तो अब और यानी टेक्निकली वेद, उपनिषद, अरण्यक, एवरी एस्पेक्ट डिफाइन ए रियलिटी, एक रियलिटी तरफ मूव कर रहे हैं समझाने के लिए नॉलेज को. दिस टेक्निकल टर्म इज आत्मा. ठीक ना? अनदर वर्ड वी कैन से दिस इज स्पिरिट. हमने आत्मा जानबूझकर लिखा है जिससे कि इस पॉइंट को समझ सको. इंग्लिश में टर्म को बोलते हैं अणु या एटम. फिजिक्स जैसे अपने एटम पर बातचीत करता है ना, कुछ ऐसी ही बातें हम लोगों ने शुरू की. पर ध्यान रखो एटम इज फिजिकल. ठीक ना? क्योंकि समझने के लिए हमें कुछ ना कुछ कंपेयर करना पड़ेगा, तो हम साइंस के फिजिक्स के ऐसे एग्जाम्पल्स उठाते हैं, पकड़ सकते हो चीज़ों को. ठीक ना? टेक्निकली कल भी इस पॉइंट को रखा था हमने कि एटम इज दैट रियलिटी
विच कैन नॉट बी फर्दर डिवाइडेड. ओके, विच कैन नॉट बी फर्दर डिवाइडेड, दैट इज इटर्नल. जो खत्म नहीं होगा, हमेशा के लिए हो गया ना, दैट इज परमानेंट. क्लियर? एटम के पॉइंट ऑफ जानते हो, द सिंपलेस्ट. ओके, एवरीथिंग डिफाइंड बाय एटम, सो यू कैन से एटम इज एब्सोल्यूट. विच इज एब्सोल्यूट इन नेचर, दैट इज फ्री. इफ एनीथिंग इन फ्री इन नेचर, then that thing is independent. सभी क्लियर हुए यहां तक? किसी को प्रॉब्लम तो नहीं यहां तक? एटम को समझते हो, एटम इंडिपेंडेंट घूमता रहता है ना. पढ़ा होगा ब्राउनियन मोशन, मन होगा तो भाग गया इधर, भाग गया उधर, भाग गया. चलो, फ्री इंडिपेंडेंट, जो फ्री और इंडिपेंडेंट होगा वही एब्सोल्यूट होगा. ध्यान रखना फिलोसफी की लैंग्वेज में, ठीक ना. कुछ नहीं किया अपनी फिलॉसफी ने यानी दर्शन ने, यूज कर लिया आत्मा, कंपेयर कर लिया मैंने फिजिक्स को दर्शन को, ठीक ना. हमने फिलॉसफी जानबूझकर नहीं रखा, ध्यान रखना, नहीं तो पूरा इंडियन फिलॉसफी लिखना पड़ता टेक्निकली. दर्शन लिख दिया इंडियन टर्म का, दर्शन ने क्या किया आत्मा टर्म रखा. तो सेम नेचर हो गया इसका. कल जैसे पॉइंट आया था, हम सभी जानते हैं हम अपना इंडियन थॉट क्या रहता है, सोल इज इमॉर्टल. सुनते रहते हो आत्मा अमर है, इंडियन थॉट में बोलते रहते हैं. अब आत्मा टेक्निकली इमॉर्टल बोलेंगे ना, तो जानते चाहते से कंपेयर कर लो, सोल या आत्मा इज इटर्नल, तो टेक्निकली टर्म शिफ्ट हो गए सब ना. इटर्नल, परमानेंट, सिंपल, एब्सोल्यूट, फ्री, इंडिपेंडेंट. ओके, इतना क्लियर सही पॉइंट. अब देखें जरा थोड़ा सा आगे एक्सपेंशन कर रहे हैं. रियल फॉर्म ऑफ नॉलेज आल्सो इटर्नल फॉर्म. कल में जाते जाते आपसे कहा कि इफ नॉलेज नॉट कंसिडर्ड सिंपल फॉर्म, दैट इज नॉट नॉलेज. देखो जरा इसी पॉइंट को हम रिप्लेस कर दें नॉलेज से, जरा देखो जरा टेक्निकली. नॉलेज इज इटर्नल, नॉलेज परमानेंट, नॉलेज इज वन, नॉलेज एब्सोल्यूट, नॉलेज इज फ्री, नॉलेज इंडिपेंडेंट. कोई अंतर नहीं आया दोनों पॉइंट पर. भाई 2+2 इज इक्वल टू 4. बचपन से सीखा था, अब तक चल रहा है, खत्म ही नहीं हो रहा है, और लोगों को भी सिखा दिया. नॉलेज परमानेंट, 2+2 इज 4 इज 1, एक ही है. एग्जाम्पल लिया मैथ सा, मैथ की लिमिटेशन है चीज़ को समझाने के लिए, ध्यान रखो. तो नॉलेज इज वन, नॉलेज परमानेंट, नॉलेज इज सिंपल, नॉलेज इज एब्सोल्यूट. क्लियर ना पॉइंट? एक मिनट, आपकी जिसकी भी क्वेरी हो थोड़ी रिटेन करेगा, हो सकता है लेक्चर में आगे आ रहा हो, ठीक ना. राइट में साइड राइट डाउन कर लिया करो, हो सकता है आपकी. हाँ, अगर क्वेश्चन सबके लिए कॉमन है देन यू रेज क्वेश्चन इन क्लासरूम, ठीक ना. अगर इंडिविजुअल क्वेश्चन हैं तो आप ना क्लास के बाद पूछो, क्योंकि आपकी क्लास और सेंटर्स पर चल रही है, ठीक ना. वो लोग डिस्टर्ब भी हो सकते हैं क्लास का, बिल्कुल पूछो. आपकी जितनी भी क्वेरी रहेंगी हम हमेशा बताएंगे, ये ध्यान रखो. क्वेरी क्लियर करके ही जाना है, बस ये ध्यान रखना है. हमें क्लास इथिक्स को, क्लास मैनर को फॉलो करना है, जिससे किसी और का डिस्टर्ब ना हो, किसी की भी आप ना साइड में लिख लिया करो. हो सकता है आपके सवाल का जब थोड़ी देर में आ ही रहा हो, ठीक ना. बहुत खुशी होगी, चलो ये तो आ ही रहा है. हाँ, फिलॉसफी की खासियत क्या होती है, जब आप पढ़ना शुरू करते हो आपके पास आगे के सवाल अपने आप आएंगे, अपने आप ही आएंगे. सवाल का इस सब्जेक्ट का नेचर ही होता है, ये फॉरवर्ड मूवमेंट करेगा ही करेगा आपसे, ठीक ना. वापस आते हैं अपने पॉइंट पर. नॉलेज इज इटर्नल, नॉलेज परमानेंट. तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन नॉलेज एंड आत्मा. क्लियर पॉइंट सभी को? देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन नॉलेज एंड एलिमेंट. अब देखो यहां पॉइंट रखते हैं, फिल करते हैं जरा. आत्मा के पार्ट को हम कहां पढ़ रहे थे, मेटाफिजिक्स में ना. क्लियर सभी को पॉइंट?
बिल्कुल मैथ्स की तरह फिलोसफी पढ़ाते हैं, ध्यान रखना ठीक ना, मैथ्स ये पूरी तरह से। तो मैंने कहा कि आत्मा इज मैटर, मेटाफिजिक्स है ये तो, और नॉलेज एपिस्टेमोलॉजी। आप कह सकते हो इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन मेटाफिजिक्स एंड एपिस्टेमोलॉजी। क्लियर सभी को पॉइंट ये? व्हेन वी कंपेयर इंडियन एंड वेस्टर्न, जब हम इंडियन और वेस्टर्न को कंपेयर करते हैं तब हम ये पॉइंट रखते हैं, एपिस्टेमोलॉजी फर्स्ट इन वेस्टर्न फिलोसॉफी, आफ्टर दैट मेटाफिजिक्स। बट इन इंडियन फिलोसॉफी मेटाफिजिक्स फर्स्ट, आफ्टर दैट एपिस्टेमोलॉजी। फिर आगे सेंटेंस जोड़ो, बट इन रियलिटी इंडियन फिलोसॉफी डिक्लेयर्ड देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन मेटाफिजिक्स एंड एपिस्टेमोलॉजी। एपिस्टेमोलॉजी क्यों कहा? कभी डुअलिटी हुई ना तो जीवन नहीं जी पाओगे। अपनी इंडियन फिलोसॉफी कभी भी डुअलिटी में ही रखती, कभी कंफ्यूजन में ही रखती। अगर इनमें ही झगड़ा हो जाता मेटाफिजिक्स और एपिस्टेमोलॉजी में ना, तो हम लाइफ को डेराइव नहीं कर सकते थे, ध्यान रखो। तो हमने कहा, अब आगे पॉइंट ओपन कर दे, ध्यान रखना लाइनों को। फिलोसॉफी वेरी टेक्निकल सब्जेक्ट, और आपको बहुत क्लियरिटी में लेकर चलेगा, ध्यान रखना ठीक ना। मेटाफिजिक्स एंड एपिस्टेमोलॉजी आर सेम इन इंडियन फिलोसॉफी, बिकॉज इन लाइफ, लाइफ के लिए दोनों चीजें हैं, जो कहो ना वही करो। कथनी और करनी में अंतर नहीं होना चाहिए, जो जानो वही बोलो, नहीं जानते हो तो मत बोलो। कैसे बोल दिया गांधी ने ऐसा, उसके पीछे फिलॉसफी है भाई। आजकल क्या होता है, जाने ना जाने बोलेंगे जरूर, अपना इंडियन थॉट बिल्कुल नहीं सिखाता। अभी जैन फिलॉसफी पढ़ोगे ना, बड़ी खूबसूरत फिलॉसफी है। कहते हैं देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन नॉलेज एंड स्टेटमेंट, आपके बोलने में और आपके ज्ञान में कोई अंतर है ही नहीं। आप जो बातचीत करोगे ना वही आपका नॉलेज बता देगा। इस इंटरव्यू में ना 5 मिनट में आपकी पूरी पर्सनालिटी चेक कर लेता है, सर उसने तो मुझसे कोई सवाल पूछे ही नहीं। वो 5 मिनट में आपकी पूरी पर्सनालिटी को स्कैन कर लेते हैं, बहुत अच्छे से जानो। तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू देयर नो डिफरेंस, क्यों? हमें डिफाइन करना था लाइफ को, तो उस लाइन को आगे खींचोगे। When we compare Indian and Western, then we can say this statement. But in reality, metaphysics and epistemology have same purpose. That purpose led to life. वो same purpose होगा और वो हमारी life को ही derive करेगा. Okay सभी को? तो technical point of view में हमने अपनी philosophy को purposeful बनाया. हम आपको आपके syllabus की तरफ ले जा रहे हैं धीरे धीरे, ठीक ना? अब देखें जरा, तो आपके पास कुछ पॉइंट्स हो गए अब तक हमारे पास। आपके पास नॉलेज पार्ट आ गया, जो वेद उपनिषद हो गया, फिलहाल तो उपनिषद आ गया। तो उपनिषद ने एक पॉइंट रख दिया, वेद या उपनिषद, टेक्निकली कहा जाए तो सही मायने में उपनिषद ही है ये। डिफाइन कॉन्सेप्ट ऑफ सोल, कॉन्सेप्ट ऑफ स्पिरिट, स्पिरिट इज इटर्नल, परमानेंट, वन, सिंपल। ओके, अब मान लो हमने ऐसी बात कही, अब बिल्कुल समझते हैं, दिस इज द कोर थॉट ऑफ इंडियन फिलोसॉफी। क्लियर? जो प्रैक्टिकल एग्जांपल समझो, जैसे मैंने इसे कल कहा, कल से तुम्हें 4:15 बजे उठना है, बस इतना कहती इसके माइंड में चलने लगा कि सर 4 बजे कैसे उठ सकते, इतनी सर्दी है, सर 8 बजे तो ढंग से उठ नहीं पाते हो, क्लास में लेट भी हो जाते हैं उसके बाद। मैंने सिर्फ एक बात कही इससे, कल सुबह वेक अप एट 4:00, सिंगल थॉट। तो कभी ये इस थॉट के फेवर में चली जाएगी, सर ने कहा कोई बात तो होगी, अरे सर नहीं उठ सकते हैं, सर ऐसा अभी तक नहीं उठे, पूरा बीटेक निकल गया, उठ नहीं पाया अब तक, ग्रेजुएशन निकल गया, लाइफ पूरी हो गई, नहीं उठे सर 4 बजे,
बस ट्रेन पकड़नी हो, फ्लाइट पकड़नी, तभी उठ सकते हैं सर, अदरवाइज नहीं। तो कभी इस थॉट के फेवर में आएगी लाइन, कभी इन फेवर में आएगी, यही चलता रहेगा। हो सकता है 2 घंटे सोचते रहो, यही समझो। दिस इज द कोर थॉट, द फर्स्ट थॉट। इस थॉट को मैंने कंपेयर किया इस पॉइंट से, ठीक ना। अवर इंडियन थॉट डिफाइंड कोर थॉट दैट इज द स्पिरिट दैट इज द सोल। ये पहला थॉट बना है, क्लियर इतना पॉइंट। तो बिल्कुल प्रैक्टिकली समझो, तो अपने आप ही कुछ लोग इस थॉट के फेवर में जाएंगे और कुछ लोग इस थॉट के इन फेवर में जाएंगे, क्योंकि प्रैक्टिकल बात है। हम कहेंगे कि फिलोसफी लो, कुछ कहेंगे सर फिलोसफी नहीं लेंगे, ठीक ना। स्वाभाविक है, वो तो नेचर है, उसमें कोई नई बात नहीं है। तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू, अवर कोर थॉट इन रियलिटी डिफाइन या फर्स्टली प्रेजेंट इन उपनिषद, बट फ्यू पर्संस कंप्लीटली फॉलो दिस थॉट, बट फ्यू पर्संस कंप्लीटली अपोज दिस थॉट, ठीक ना। इफ एनीवन फॉलो दिस थॉट, अगर कोई फॉलो कर रहा है टेक्निकली, तो इस पॉइंट को ऐसे ही ले लेगा ना, इटर्नल सिंपल एंड वन मैन, तीन टर्म यूज की, ठीक है ना। बट फ्यू पर्सन सपोज ट्रेडिशनल थॉट का कही था, ई पॉइंट डायरेक्टली फॉलो हो गया। इफ यू डायरेक्टली फॉलो ट्रेडिशन, देन दिस टाइप ऑफ थॉट इज कॉल्ड ऑर्थोडॉक्स, ठीक ना। यानी दोज बींग हु कंप्लीटली फॉलो ऑपनेस्टिक थॉट, दे आर ऑर्थोडॉक्स। ऑर्थोडॉक्स, बट फ्यू पर्सन सपोज वाई वी बिलीव इन इटर्नल रियलिटी, इफ वी प्रॉपरली परसीव दिस नेचर, नथिंग इज परमानेंट, नथिंग इज इटर्नल इन दिस वर्ल्ड, आई बिलीव इन नॉन इटर्नल रियलिटी, दिस थॉट प्रेजेंटेड बाई बुद्धा। इस थॉट को बुद्धा ने प्रेजेंट कर दिया। अगर कोर हटाते हो ना, तभी तो थॉट चेंज जाता है। जैसे मार्क्स था, मार्क्सिज्म, कोर हटा दिया मैंने, गांधी रख दिया गांधीज्म, कोर हटा दिया स्पिरिचुअलिज्म, कोर हटा दिया मेटलिज्म, ठीक ना। कोर चेंज करते ही थॉट बदल जाता है, तो कोर के प्रति अपोज हो रहा है, यानी बुद्धा फिलोसफी अपोज इटर्नल थॉट। ओके, वन अपोज बाई मेरिनेस, पढ़ेंगे आखिर इन्होंने ऐसा क्यों किया, ठीक ना। अभी पूरी फिलोसफी हम सर आपको सिलेबस की तरफ ले चल रहे हैं धीरे धीरे। मेरिनेस, मेरिनेस थ्योरी प्रेजेंटेड बाई जैन फिलोसफी। ओके, तो कोर पार्ट बन जाएगा जैन फिलोसफी का। सिंपल अपोज बाई कंपाउंड या कंप्लेक्स, दिस थॉट प्रेजेंटेड बाई मेटलिज्म। मेटलिज्म क्या है, मैटर क्या होता है, कंपोजिशन ऑफ एलिमेंट्स, जितने भी हिस्से हैं सब मैटर ही तो है, सब हम भी मैटर, आप भी मैटर, ये बोर्ड भी मैटर, तो हर चीज कंपाउंड है ना टेक्निकली। तो दिस थॉट इज कॉल्ड मेटलिज्म, ठीक ना। देर आर थ्री थॉट, यानी इन हेटरोडॉक्स थॉट देर आर थ्री थॉट्स, आपके फर्स्ट थ्री टॉपिक यही बन गए आपके। मेटलिस्टिक थॉट प्रेजेंटेड बाय चारवाक, इसको चारवाक भी लिख सकते हो, कर्वक भी लिख सकते हो, ठीक ना, बात एक ही है। फर्स्ट टॉपिक आप लोग सिलेबस ओपन कर सकते हो, ठीक ना। आप ठीक है, होगा क्या आपके पास, तो जरा फर्स्ट पेज जो सिलेबस का है वो ओपन करना है आपको। टॉपिक नंबर 12 सिलेबस में, जो यहां से 12 टॉपिक से लेके 20 टॉपिक्स तक है, यहां तक आपकी इंडियन फिलोसॉफी सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है ना।
देखो जरा यहां से टॉपिक को आप लोग, कर्वका, जैनिज्म एंड बुद्धिज्म, दीज थॉट्स आर कंसिडर इन हेटरोडॉक्स ब्रांच। क्लियर, सभी को दिख रहा है ना लास्ट तक? हेटरोडॉक्स क्यों हेटरोडॉक्स हुआ? क्योंकि वेद के अपोज में बोल रहे हैं, उपनिषद के अपोज में बोल रहे हैं। इफ एनीवन कंप्लीटली फॉलो ट्रेडिशनल थॉट देन दे आर ऑर्थोडॉक्स, इफ एनीवन कंप्लीटली अपोज ट्रेडिशनल थॉट देन दिस टाइप ऑफ थॉट इज कॉल्ड हेटरोडॉक्स। क्लियर सभी को? ऑर्थोडॉक्स एंड हेटरोडॉक्स। इन ऑर्थोडॉक्स थॉट देयर आर सिक्स थॉट ऑफ स्कूल्स, यहां पर आपके सिक्स थॉट्स हैं। सांख्या या समाख्या, ठीक ना, योगा, सांख्योगा, ये आपके सिलेबस के टॉपिक्स हैं। न्याय एंड वैशेषिका, ठीक ना, मीमांसा एंड वेदांता, दे आर सिक्स थॉट ऑफ स्कूल इन ऑर्थोडॉक्स ब्रांच। सांख, योगा, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एंड वेदांता। क्लियर, अब जरा इन टर्म्स को समझते हैं, क्लियरिटी में लेना सब्जेक्ट को, एक एक पॉइंट क्लियर करता है फिलोसॉफी, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होता, ध्यान रखो। अब इन सभी वर्ड्स की मीनिंग समझेंगे। जो मैंने शुरुआत में कहा, होल इंडियन फिलोसॉफी डिफाइन नॉलेज, इफ यू हैव नॉलेज देन यू डिफाइन ए प्रॉपर लाइफ। तो इस एवरी टर्म डिफाइन सेम मीनिंग, दैट इज नॉलेज, ठीक ना। सब वर्ड्स को पहले ओपन करते हैं, टॉपिक्स हैं, फिर उनके सब टॉपिक्स देखते हैं एक करके, ठीक है ना, देखें जरा एक करके। चलो वहीं शुरू करते हैं। जब भी हम सोचेंगे इंडियन फिलोसॉफी को ना, तो इस चारवाक को हटा के सोचना है। क्यों? चारवाक मेटलिस्टिक थॉट, सो दिस थॉट कंपेयर विद वेस्टर्न फिलोसॉफी। सो इफ एनीवन से होल इंडियन फिलोसॉफी बिलीव इन स्पिरिचुअलिटी, सो दैट बीइंग नॉट प्रॉपरली अंडरस्टैंड होल इंडियन फिलोसॉफी, Indian philosophy believe in materialistic aspect also. They not refute materialism. ठीक ना, एक thought ही पूरा है कि school पढ़ना पड़ता हमें। देखें जरा, तो जब भी हम बात करेंगे इसको हटाकर बातचीत करते हैं। कल ये first topic आपका शुरू होगा, लेकिन पहले तो हम topic और sub topic समझ लें आज के दिन, ठीक ना। कल से हम लोग topics पर आ जाएंगे, first topic चार बार से discuss करना शुरू करेंगे। जरा इन टर्मों को समझते हैं करके। बुद्धा, बुद्धा टर्म इन डीएलटी मेड ऑफ बोधि, बोधि मीन्स एनलाइटनमेंट, यू अंडरस्टैंड दिस टर्म, एनलाइटनमेंट आल्सो बेस्ड ऑन नॉलेज। इफ यू हैव नॉलेज देन नो वन कैन क्रिएट टॉप ऑब्स्टिकल्स इन योर लाइफ, ठीक ना। लाइफ का मतलब यू नो तो एक्सीडेंट कर दिया, ऐसा नहीं, ठीक ना। इफ यू तोड़ेंगे टर्म, फिलहाल टर्म्स मारो बोधि, बोधि मीन्स एनलाइटनमेंट। सो दिस टर्म आल्सो बेस्ड ऑन नॉलेज, इफ यू अटेन नॉलेज देन यू आर बुद्धा। इफ प्रॉपरली डिस्टिंग्विश अ लॉट ऑफ थिंग्स, इफ यू वेल अंडरस्टैंड दीज थिंग्स नॉट कंसिडर एज इटर्नल फॉर्म, देन यू आर बुद्धा। इफ यू डिफाइन योर लाइफ इन प्रॉपर फॉर्म, देन यू आर बुद्धा। They are top Buddhas. कोई बुद्ध बन सकता है। If you attain knowledge, then are Buddha. So this term also defined knowledge. Zen. Zen term in reality made of Zen. Zen means conquer.
जीतने वाला विजेता, दैट पर्सन हु कैंक्वर प्लेजर एंड पेन, जिसने सुख और दुख दोनों को जीत रखा हो, दैट बींग इज जिन, फॉलोअर ऑफ जिन आर जैन। मैंने कल आपके गार्डन से एग्जाम्पल दिया था ना, कभी दुखी हो तो माँ बाप के पास जाते हो, बहुत ज्यादा खुशी मनाते हो, चलो टेंथ में इतने मार्क्स, अरे भाई अभी नहीं। जिसने सुख और दुख दोनों को देख रखा हो ना, वो अच्छे से अंडरस्टैंडिंग रखेगा लाइफ की ना। मैंने कहा ध्यान रखना, होल इंडियन फिलोसॉफी डिफाइन ओनली वन थिंग, दैट इज लाइफ, प्रॉपर लाइफ बेस्ड ऑन नॉलेज। सो एवरी फिलोसॉफी डिफाइन नॉलेज, सो टेक्निकली यू अंडरस्टैंड दीज टर्म्स, बोध टर्म इंडिटी मेड ऑफ बोधि, बोधि टर्म डिफाइन नॉलेज, जैन टर्म मेड ऑफ जिन, जिन दैट बीइंग हु कैंक्वर प्लेजर एंड पेन, दे आर जिन, क्लियर। सो दिस टर्म ऑल्सो डिफाइन ओनली वन एस्पेक्ट, दैट इज नॉलेज। सांख्या, सांख्या टर्म ऑल्सो मेड ऑफ टू टर्म, सम प्लस अख्या। सम का मतलब था प्रॉपर, अख्या मीन्स नॉलेज। इफ यू प्रॉपरली डिफरेंशिएट राइट एंड रॉन्ग, इफ यू प्रॉपरली डिफरेंशिएट गुड एंड बैड, इफ प्रॉपरली डिफरेंशिएट मेरिट एंड डिमेरिट, जब आप डिफरेंशिएट कर सकते हो सही और गलत को, इफ यू प्रॉपरली डिफरेंशिएट व्हाट ऑट टू बी डन एंड व्हाट ऑट टू बी नॉट डन, दैट इज प्रॉपर नॉलेज। देन समाख्या डिफाइन प्रॉपर नॉलेज। तो ये दो अल्टरनेट खड़ी करती है इस, ये फिलोसॉफी डुअलिटी में बात करेगी आपसे, डुअलिटी में बात करते करते आपको राइट पाथ पर लेकर चलेगी। हर पार्ट आपको लाइफ पर ही लेकर चलेगा। इंडिया का जैनिज्म बिलीव इन मेनेस, बिलीव इन प्लुरिटी, वो कहता है लाइफ में प्लुरिटी को मानो। ये भी लाइफ को डिफाइन कर ले जाएंगे, ये भी लाइफ को डिफाइन कर लें, यही खूबसूरती इंडियन फिलोसॉफी की, सबसे बड़ी खूबसूरती है इंडियन फिलोसॉफी की। एवरी फिलोसॉफी डिफाइन ओनली वन एस्पेक्ट, दैट इज नॉलेज, बिकॉज इन इंडियन फिलोसॉफी प्रॉपर अंडरस्टैंड, विदाउट नॉलेज वी कैन नॉट डिफाइन ए प्रॉपर लाइफ, वे ऑफ लाइफ कंप्लीटली बेस्ड ऑन नॉलेज। सांख्या समाख्या आल्सो डिफाइन प्रॉपर, यानी डिस्टिंग्विश बिटवीन टू रियलिटीज। कल मैंने दो एक पॉइंट रखा था, नॉलेज क्लियर एंड डिस्टिंक्ट, तो डिस्टिंक्शन अबाउट टू सिमिलर थिंग्स, दिस एस्पेक्ट डिफाइंड बाई सांख्या फिलोसॉफी, दिस टर्म डिफाइंड बाई समाख्या। ओके, योगा, हाँ बाबा रामदेव का योगा नहीं है, ठीक ना, हाँ फिजिकल मेंटल कंट्रोल, हाँ योगा का पार्ट है निश्चित तौर पर। योग का मतलब तो जुड़ने से, कंबाइन करने से, यूनियन से। इफ यू आर लिमिटेड बीइंग, इफ यू अटैच विथ अनलिमिटेड बीइंग, जैसे आप स्टूडेंट होते हो, टीचर के साथ जुड़ते हो ना, तो आफ्टर सम टाइम यू हैव नॉलेज, दिस योगा टर्म आल्सो डिफाइन नॉलेज। तो जुड़ने से बताएगा नॉलेज हो जाएगी आपको, बताएंगे अभी फिलोसॉफी के अंदर चलेंगे, बट योगा टर्म आल्सो डिफाइन नॉलेज। सांख्या फिलोसॉफी डिफाइन थ्योरेटिकल एस्पेक्ट, डिस्टिंग्विश एस्पेक्ट डिफाइन बाय सांख्या फिलोसॉफी, बट हाउ वी डिस्टिंग्विश, हाउ वी डिफरेंशिएट, हाउ वी प्रॉपरली अंडरस्टैंड व्हाट ऑट टू बी डन एंड व्हाट ऑट टू बी नॉट डन, this aspect in practical form defined by yoga. Sankhya philosophy is completed by yoga. ये इसका theoretical part है, ये इसका practical part है, clear? यानी इस philosophy में कुछ रह गया था बताने को, तो इसको उसने पूरा किया, इसलिए इन्हें इनके group बन जाएंगे, इनकी family बन जाए, एक तरीके से group बन जाएगा, इसलिए हमेशा लिखा जाता है सांख yoga. Okay? नेक्स्ट टॉपिक है आपका न्याय,
न्याय सुनते ही रहते हो आजकल, न्यायाधीश तो न्याय देते ही रहते हैं आजकल, न्याय का मतलब जस्टिस, सिंपल वर्ड्स में लिया। तो जस्टिस कैसे न्याय करता है? इफ दैट बीइंग हैज ए प्रॉपर एविडेंस, प्रॉपर सोर्सेस, प्रॉपर मींस, अगर प्रॉपर मींस आ जाए या उस जस्टिस पर प्रॉपर मींस आ जाए ना, तो आप नॉलेज जान जाओगे ना, व्हाट इज नॉलेज। अगर कोई इंडियन फिलोसॉफी के लिए कहता है कि इंडियन फिलोसॉफी हाइपोथेटिकल है, तो इस पॉइंट को भी एक्सेप्ट नहीं किया जाता, क्योंकि सिक्स थॉट ऑफ स्कूल में न्याय स्कूल जो है, इसको ऑर्डिनरी वर्ड्स में कहता लॉजिक, ठीक ना, जो कल अब है बात भी कर रहा था, लॉजिक। तो दिस फिलोसॉफी प्रॉपरली डिस्कस सोर्स ऑफ नॉलेज, दिस फिलोसॉफी डिस्कस प्रमाण, जिसके जितने प्रमाण क्लियर हो जाएंगे, एविडेंस क्लियर हो जाएंगे जितने, उतना ही पकड़ने में आसानी हो जाएगी ना टेक्निकली। तो न्याय फिलोसॉफी डिस्कस सोर्स ऑफ नॉलेज, आपने पकड़ सकते हो सोर्स ऑफ नॉलेज फॉर नॉलेज। सो न्याय फिलोसॉफी आल्सो डिफाइन नॉलेज, ये भी नॉलेज ही बता रही है, बट हाउ वी डिफाइन दिस नॉलेज। सो दिस पार्ट इज कंप्लीट बाय वैसेसिका फिलोसॉफी, इस पार्ट को पूरा करने के लिए वैसेसिका फिलोसॉफी आ गई। मैंने अभी थोड़े पहले समझाया ना, नॉलेज अटेन करने तो ऑब्जेक्ट होना चाहिए ना, यानी नॉलेज एंड एलिमेंट बोथ आर कंप्लीमेंट्री। ये थोड़े पहले का मेटाफिजिक्स एपिस्टोलॉजी बोथ आर कंप्लीमेंट्री, एक ही होने चाहिए पूरी तरह से। तो न्याय फिलोसॉफी डिफाइन एपिस्टोलॉजी पार्ट, ओके, एंड वैसेसिका फिलोसॉफी डिफाइन मेटाफिजिक्स पार्ट। न्याय नॉलेज बता दी, तो नॉलेज पार्ट हो गया, तो अपने आप हो गया ये एपिस्टोलॉजी, अपने आप कंप्लीमेंट्री हो जाएंगे ना। न्याय फिलोसॉफी डिस्कस एपिस्टोलॉजिकल एस्पेक्ट एंड वैसेसिका फिलोसॉफी डिस्कस मेटाफिजिक्स एस्पेक्ट, एंड मेटाफिजिक्स एंड एपिस्टोलॉजी बोथ आर कंप्लीमेंट्री। सो वी कैन से देयर आर टू फिलोसॉफी बट दे आर कंप्लीमेंट्री विथ ईच अदर। तो देयर आर अनदर ग्रुप, दैट ग्रुप इज न्याय एंड वैसेसिका, क्लियर। तो एक ग्रुप हो गया आपका सांख योगा, अनदर ग्रुप इज न्याय वैसेसिका, क्लियर। क्यों कंप्लीमेंट्री टर्म यूज किया? इसने कुछ बातें छोड़ दी, इसने भी कुछ बातें छोड़ दी थी, इसलिए कंप्लीट किया इसको, क्लियर। सांख योगा न्याय वैसेसिका, ओके। नेक्स्ट टॉपिक का मीमांसा, मीमांसा मींस क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन, मीमांसा मींस क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन। व्हाई क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन इज रिक्वायर्ड? इफ यू वांट टू अटेन नॉलेज देन क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन इज रिक्वायर्ड। अगर मैं आपको पूछ नहीं ना दूं, बताऊं ना कुछ, तो कैसे जानोगे व्हाट इज नॉलेज? सो वी कैन से क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन इज रिक्वायर्ड। तो मीमांसा फिलोसॉफी डिस्कस क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन, बट दिस क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन फॉर वैदिक मंत्रास शुरू किया था ना हम लोगों ने अभी, वेद से उपनिषद तक की यात्रा, ठीक ना। तो क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन फॉर रिचुअलिटी वी फाइंड इन मीमांसा, बट यू नोट वेरी वेल दिस इन्वेस्टिगेशन इज नॉट गुडेस्ट गुड इन्वेस्टिगेशन। रियल फॉर्म ऑफ इन्वेस्टिगेशन यू फाइंड इन उपनिषद, सो वी कैन से मीमांसा इज इनकम्प्लीट थॉट, सो दिस थॉट इज कंप्लीट बाय वेदांता फिलोसॉफी, क्लियर। तो मीमांसा फिलोसॉफी इज कंप्लीट बाय वेदांता, सो अनदर ग्रुप इज मीमांसा एंड वेदांता, क्लियर। सभी को इतना पॉइंट। तो देयर आर सिक्स थॉट ऑफ स्कूल, सिक्स थॉट ऑफ स्कूल डिवाइड इन थ्री ग्रुप्स, थ्री फैमिली, सांख योगा न्याय वैसेसिका मीमांसा एंड वेदांता। वेदांता टर्म आल्सो डिवाइड टू पार्ट्स, वेद प्लस अंत।
अंत का मतलब अल्टीमेटली से इन एंड, वेद को जो बताना चाहिए था अब बताने लगा। उपनिषद इज वेदांता, ओके, उपनिषद ही आपका वेदांत है। अल्टीमेटली वेदास डिफाइन नॉलेज, दैट इज वेदांता। तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू वेदांता आल्सो डिफाइन नॉलेज। सो वी कैन से होल इंडियन फिलोसॉफी स्टार्ट विद नॉलेज एंड एवरी फिलोसफी डिस्कस नॉलेज। सो इंडियन फिलोसॉफी इज सेम इन नेचर, होल इंडियन फिलोसॉफी सिर्फ एक ही पार्ट को डिस्कस करे, नॉलेज को। तो इंडियन फिलोसॉफी में रिसर्च वर्क होगा लोगों का, जैसे जैन फिलोसॉफी क्या करेगी, प्लुरलिटी में रिसर्च करेगी। वो प्लुरलिटी में रिसर्च करेगी और उससे कह दे कि देखो ध्यान रखना है, प्लुरलिटी में बात तो करनी है आपको लेकिन लाइफ पर जाना है आपको। सांख्या ने कहा कि हम डुअलिटी में रिसर्च करेंगे, बोले ठीक है साहब आप डुअलिटी में भी रिसर्च करो लेकिन लाइफ आनी चाहिए एंड में। वेदांता ने कहा कि हम मोनिज्म में रिसर्च करेंगे, वननेस में, बोले ठीक है वननेस में रिसर्च करो लेकिन लाइफ आनी चाहिए उसमें। तो बड़ी खूबसूरती इंडियन फिलोसॉफी में, आवर ऋग्वैदिक थॉट डिक्लेयर्ड रियलिटी इज वन, बट स्कॉलर से इज डिफरेंट डिफरेंट मैनर। रियलिटी इज वन बट स्कॉलर से डिफरेंट डिफरेंट, there are different different thoughts, there are different different flowers in our garland। हमारी इस माला में बहुत सारे खूबसूरत फूल हैं, एक ही फूल नहीं रखा गया है, there are different different। ये हमारे इंडियंस की रिसर्च है सही मायने में। जैनिज्म भी वही पॉइंट रखेगी लास्ट में जाके, बुद्धिज्म भी वही पॉइंट रखेगी बाद में जाके, वेदांता भी वही बात कहेगा। ध्यान रखना है कि देर आर ए लॉट ऑफ स्कूल्स बट अल्टीमेटली डिफाइन डिफरेंट डिफरेंट आस्पेक्ट बट अल्टीमेटली डिफरेंट पाथ फॉर वन रियलिटी। ये बहुत ही खूबसूरत बात है पूरी इंडियन फिलोसॉफी की। इसलिए कहा जाता है कि चाहे कोई यूपी में रहे, चाहे कोई बिहार में रहे, कोई राजस्थान में रहे, कोई कहीं भी रहे, हमारा एक ही पर्पज है कि हम इंडियन होकर रहें, ठीक ना। ये कैसे आया, ये फिलोसफी की ही देन है, ठीक ना। जो ज्योग्राफी है, जो कल्चर है, एवरीथिंग कंप्लीट डिपेंड ऑन आवर फिलोसफी। सब पूरी की पूरी फिलोसफी है। हम लोग याद तो कर लेते हैं डाइवर्सिटी और यूनिटी वाला, याद तो कर लेते हैं। विविधताओं का देश है भारत, विविधता में एकता, डाइवर्सिटी होती हुई यूनिटी है ना हमारी। तो पता तो होना चाहिए कि थॉट में डाइवर्सिटी होते हुए भी यूनिटी है। थिंकिंग इज स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ आवर फिलोसफी, क्लियर। तो हमारी हर फिलोसफी एक ही पार्ट को डिस्कस करेगी, दैट इज नॉलेज। तो कन्फ्यूजन मत रखना, ठीक ना। बस ये है कि हर फिलोसफी अलग अलग टाइम पर निकली है। अब यहीं पर पॉइंट समझो, इनको जब टॉपिक वाइज ओपन करेंगे ना तो इनको बैकग्राउंड से लेकर चलेंगे, हर टॉपिक के भी बैकग्राउंड से लेकर चलेंगे विथ हिस्ट्री से, तभी क्लियर हो गए पॉइंट ही आपके। टेक्निकली समझो जरा, इंडियन फिलोसॉफी में क्या है, एक और बड़ी खास खूबसूरती और खासियत एक और है। इंडियन फिलोसॉफी जो है वो हॉरिजेंटल थॉट है, अभी भी जैनिज्म को मानने वाले लोग हैं, बुद्धिज्म को मानने वाले, हिंदू की बहुत सारी ब्रांचेस हैं, ठीक ना। तो हमारे यहाँ सब पैरेलल चल रहे हैं। तो इंडियन थॉट प्रोसेसिंग इज हॉरिजेंटल थॉट प्रोसेसिंग, बट फिलोसफी इज वर्टिकल थॉट प्रोसेसिंग। क्या मतलब हुआ, इनके यहाँ क्या होगा, फर्स्ट थिंकर होगा, उसके जब सेकेंड थिंकर आएगा तो फर्स्ट थिंकर को रिफ्यूट करेगा। ये बेचारे रिफ्यूटेशन में आइडेंटिटी खोजते हैं, जब तक हम इसके एग्जिस्टेंस को खत्म नहीं कर देंगे ना तब तक हमारी कोई वैल्यू ही नहीं है। थर्ड थिंकर रिफ्यूट फर्स्टली, सेकंड थिंकर देन दे प्रेजेंट फिलोसफी, फोर्थ थिंकर फर्स्टली रिफ्यूट थर्ड थिंकर देन दे प्रेजेंट फिलोसफी। दिस इज द
वर्टिकल प्रोसेस इन वेस्टर्न फिलोसॉफी। हमारे क्या है कि सब पैरेलल चलते हैं, इसलिए इंडियन फिलोसॉफी के लिए सवाल नहीं उठता है कि सर कौन सी फिलोसॉफी पहले और कौन सी फिलोसॉफी बाद में है, ठीक ना। ऐसे समझो एक टीचर है, ठीक ना, उसके कई सारे स्टूडेंट्स हैं, सभी स्टूडेंट्स ने अपने अपने हिसाब से लेक्चर समझे, तो किसी ने सांख्यिकी फिलोसॉफी प्रमोट किया, किसी ने योगा की फिलोसॉफी को प्रमोट किया, किसी ने जैन की फिलोसॉफी को प्रमोट किया, किसी ने बुद्धा की फिलोसॉफी को प्रमोट किया, ठीक ना। तो सब ने अपने अपने हिसाब से थॉट को दिखाया, कोर वही था, लाइफ को देखने के डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस हो सकते हैं, तो हर फिलोसॉफी ने अपने अपने एंगल से लाइफ के डायमेंशन को डिस्कस कर रखा है इंडिया में। ये इंडिया की बड़ी खासियत है और ये ही इसको इसी तरह से कंसिडर करना है। तो यहाँ पर क्या होगा, इसका मतलब ही नहीं कि इंडियन फिलोसफी रिफ्यूटेशन नहीं करती है, इंडियन फिलोसफी आल्सो बिलीव इन रिफ्यूटेशन, बट रिफ्यूटेशन इज पर्पजफुल। व्हाट इज द पर्पज? दैट पर्पज इज लाइफ। वो पर्पज होता है लाइफ का, लाइफ वे ऑफ लाइफ को प्रॉपरली डिफाइन करना है। तो टेक्निकली होल इंडियन फिलोसफी डिफाइन वन एस्पेक्ट दैट इज लाइफ, वे ऑफ लाइफ डिस्कस करती है, ताकि मन में क्यूरियोसिटी हो सकती है सर ये वे ऑफ लाइफ कैसे समझेंगे, ठीक ना, वे ऑफ लाइफ क्या होगा इंडियन थॉट का। बहुत सारे लोग को लगता है कि इंडियन फिलोसफी कैसे लाइफ को डेराइव कर सकती है, तो इंडियन फिलोसफी लाइफ को बहुत अच्छे से डेराइव करती है। टेक्निकली हम समझते हैं इंडियन फिलोसफी इज वे ऑफ लाइफ। कल से हम लोग टॉपिक्स पर आना शुरू करेंगे, ठीक ना। एक बार ब्रीफिंग कर लेते हैं कितनी बातें कहीं मैंने। फिलोसफी इन इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू इज कॉल्ड दर्शन। दर्शन टर्म इन डेल्टी मेड ऑफ द्रस, द्रस मीन्स टू परसीव, बट दिस परसेप्शन इज नॉट बेस्ड ऑन सेंसस कॉन्टेक्ट ओनली, बिकॉज अवर एक्सपीरियंस इज मोर देन सेंस ऑफ एक्सपीरियंस। सो इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू दर्शन मीन्स अंडरस्टैंडिंग, दैट इज नॉलेज। दिस नॉलेज एस्पेक्ट बेस्ड ऑन एलिमेंट पार्ट। टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू नॉलेज पार्ट इज कॉल्ड एपिस्टमोलॉजी एंड एलिमेंट पार्ट इज मेटाफिजिक्स। इन इंडियन फिलोसॉफी मेटाफिजिक्स फर्स्ट, आफ्टर दैट वी डिस्कस एपिस्टमोलॉजी। वी यूज दिस स्टेटमेंट व्हेन वी कंपेयर विद वेस्टर्न फिलोसॉफी, बट इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन मेटाफिजिक्स एंड एपिस्टमोलॉजी। बोथ आर पर्पजफुल, बोथ फॉर लाइफ। Our knowledge part completely based on Vedas, but Vedic thought in initial is in primary stage for rituality, but rituality is deviated path from knowledge. So this knowledge defined proper form, so logical development is required at that time. So Vedic thought after some time convert in Brahmin. This is the prose form, expression form of Vedas. Prose and poetry form is not sufficient for knowledge. Thinking is more logical, that is Aranyak. But more logical form is discussion. This discussion form is called Upanishad. This technical term also you understand proper form. Brahmin term in reality made of Brah, which has expanding nature, that is Brahmin. Aranya is a symbolic form. Aranya means forest, go to forest, go to in loneliness for clarity. But if you are not clear, then you discuss with teacher, that is Upanishad. By conversation and teacher define a lot of aspects. To present near to teacher for knowledge, that is the Upanishad. Opanishadic reality declared a reality, that is spirit, that is soul. Technical point of view, the soul is eternal, permanent and one.
फ्यू persons फॉलो दिस ट्रेडिशनल थॉट, दे आर ऑर्थोडॉक्स, दे कंप्लीटली बिलीव सोल इज इटर्नल परमानेंट इमॉर्टल वन सिंपलेस्ट एब्सोल्यूट फ्री इंडिपेंडेंट, बट फ्यू persons अपोज दिस थॉट, दे आर हेटरोडॉक्स थॉट. इन हेटरोडॉक्स थॉट ऑफ स्कूल देर आर थ्री थॉट्स, मैटलिस्टिक चार्वाक, नॉन इटर्नल थॉट प्रेजेंटेड बाय गौतम बुद्ध, एंड पुलिस्टिक थॉट प्रेजेंटेड बाय ज़ेन फिलोसॉफी. इन ऑर्थोडॉक्स देर आर सिक्स थॉट ऑफ स्कूल, सांग, योगा, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एंड वेदांता. बट सांग का फिलोसफी इज कंप्लीट बाय योगा फिलोसफी, न्याय फिलोसफी इज कंप्लीट बाय वैशेषिक फिलोसफी, एंड मीमांसा फिलोसफी इज कंप्लीट बाय Vedanta philosophy, because Mimamsa discuss ritual aspect. Rituality is not reality for Vedas. So another scholar say this is the pre-Mimamsa, and Vedanta is later Mimamsa. ठीक ना? Upanishad, Vedanta, and later Mimamsa is same. Okay? And every aspect define knowledge. Buddha term. Indulti made of Bodhi, that is the enlightenment. Zen a term, indulti made of Zen, that person who conquer pleasure and pain, they are Zen, follower of Zena, Zen. Sankhya distinguish between two realities. Theek na? Proper knowledge also defined by Sankhya philosophy. This aspect practically defined by Yoga philosophy. Nyaya philosophy properly discuss source of knowledge. So no one can say Indian philosophy illogical and irrational, because Indian philosophy properly discuss source of knowledge. And this source of knowledge led to Vaiseka philosophy. Vaiseka philosophy defined metaphysics part. And Mimamsa is critical investigation for rituality. And this thought is completed by Vedanta. Vedanta term in reality made of Ved plus Ant, ultimately Vedas for knowledge. So this is Indian philosophy. ठीक ना? ये आपकी पूरी Indian philosophy थी जो मैंने अब तक बातचीत की आपसे. फिर मैंने एक point और open किया कि this philosophy related to our life. Clear? Indian philosophy हमारी life से relate करती है. कैसे relate करती है? इस पॉइंट को भी समझना है. बट दिस इज द फर्स्ट डे, ठीक ना? सो दिस रिलैक्सिंग डे फॉर यू, ठीक ना? हाँ, आज के लिए हम लोग इतनी ही वार्ता रखते हैं. फिर हम लोग कल से 2 घंटे आप पढ़ेंगे और आप 25 मिनट्स लिखेंगे और आप चेक किए जाएंगे, ठीक ना? रिलैक्स रहना, बिल्कुल रिलैक्स रहना फिलोसॉफी में. मेरा मैसेज बच्चों को यही होता है, फिलोसफी बिल्कुल भी मत रटना. मेरे पास कुछ इंजीनियर्स ऐसे भी आए हैं जिन्होंने क्लास में बिल्कुल भी नहीं लिखा है और मेंस लिखाए हैं यूपीएससी का. फिलोसफी बिल्कुल ही कंफर्टेबल सब्जेक्ट होता है. बस मैं बार बार आपसे यही कहूँगा, रटना नहीं, रटना नहीं, रटना नहीं. आपको बहुत सारे बच्चे मिलेंगे कहेंगे रटना है, रटना है, रटना है, रटना नहीं है. अंडरस्टैंडिंग रिक्वायर्ड होल इंडियन फिलोसफी डिफाइन नॉलेज. अंडरस्टैंड कैसे भी करना है, आपको समझना है, कई बार समझना है. और एक बात और अंत में हम कहेंगे, आपकी कोई भी क्यूरियोसिटी है क्लास के बीच ना पूछे तो और लोगों का भला हो जाएगा, ठीक ना? ये ध्यान रखेंगे. हम बिल्कुल नहीं हटेंगे क्लासरूम से जब तक आ नहीं जाएगा. मैंने आपसे कल कहा ना, आप मुझसे कभी भी पूछना, क्लास में पूछने में आपको हेजिटेशन लगे ना तो फ़ोन करके पूछ लेना, लेकिन विदाउट क्लियरिटी यू कैन नॉट एक्सेप्ट दिस फिलोसफी. इतना अच्छा विषय है जो क्लियर होना ही सिखाता है इंसान को. मैं कैसे डाउट में रख सकता हूँ आपको? हाँ, आप क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट है तो मैं बच्चों की तरह ही बात करता हूँ आपसे. मैं आपको एक बाल्यावस्था से प्रौढ़ावस्था में ले जाऊँगा. इसका मतलब नहीं बड़ी बड़ी दाढ़ी रखने को कह दूँ, ठीक ना? दिस इज़ अ मिसलीडिंग फिलोसफी. फर्स्ट टाइम जब मैं जयपुर में आया था तो कुछ ऐसे ही मान्यता बनाए नहीं कि अनूप सर की तो बड़ी बड़ी दाढ़ी होगी. कुछ लोग फिलोसफर्स के फिर हम ऐसे ही बना लेते हैं, लेकिन उसका थोड़े दिनों बाद
जो मिथ होता है टूट जाता है। नहीं, हम बिल्कुल प्रैक्टिकल टीम बात करेंगे, इससे ज़्यादा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं है। और आप लोग फर्स्ट एज पर किताब नहीं पढ़ेंगे, मैं आपको कंटेंट दूंगा, जैसे किताब लेके तो आया हूँ आपके लिए, ये बुक मार्केट में मिल जाएगी, एन इंट्रोडक्शन टू इंडियन फिलोसॉफी दत्तन चटर्जी की, ठीक ना। लेकिन है क्या कि आपको सभी टॉपिक्स नहीं पढ़ने इस किताब से, तो जो उसके रिलेटेड टॉपिक होंगे जो आपको रियलिटी में पढ़ने हैं, बस एक चार भाग का हम लेक्चर ले लेंगे आपको, तो उसके बाद हम आपको देंगे ये, जिससे कि आप इधर उधर ना करो चीज़ों को, मिसलीडिंग ना हो। ये कोई नहीं कि आप पढ़ के आओ तो मुझे नुकसान, मुझे कोई भी नुकसान नहीं होना है, क्योंकि आप अगर पहले से थॉट लेकर कुछ आए ना तो मुझे इरेज करना पड़ेगा फिर उसे, और कॉपी पर लिखते हो ना तो निशान छूट ही जाते हैं इरेजर के बाद भी, ध्यान रखो। जितना आप ब्लैंक करके आओगे ना उतने ही अच्छे से फिलॉसफी सीखोगे। मैं मिसगाइडेड नहीं कर रहा हूँ, ध्यान रखो, मैं 15-16 ईयर्स हो गए फिलॉसफी में, मुझे पता है बच्चों को कैसे सिखाना है, बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर चलता हूँ, बिल्कुल जीरो लेवल से, वो आपको फिलॉसफी आएगी। मैं बिल्कुल दावे से बोलता हूँ, जितने यूनिवर्सिटी में रिसर्च स्कॉलर पढ़ा रहे होते हैं ना, उनसे ज़्यादा आपको फिलॉसफी की अंडरस्टैंडिंग होगी, कहीं का भी स्कॉलर हो आपका। JRF देते हैं बच्चे ना, उनसे ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग फिलॉसफी में आपको होगी, UPSC तो कम्फर्टेबल जोन होगा ही आपका, ठीक ना। फर्स्टली आपको फॉलो करना है टीचर को, मैं जो भी लेक्चर कन्वे करता हूँ मेरे अपनी गुरु परंपरा सीखा है, मेरे इंडिया के सब बेस्ट टीचर रहे हैं जो पूरे इंडिया में जाने जाते हैं, डॉक्टर जटाशंकर त्रिपाठी, श्री राममूर्ति पाठक सर, ठीक ना, जो पूरे इंडिया में फिलॉसफी रिसर्च को चेक कर, डॉक्टर जटाशंकर त्रिपाठी, मैं उनका स्टूडेंट हूँ, ठीक ना। तो मुझे और डॉक्टर DN द्विवेदी शर्मा, तीन टीचर्स को बहुत हमेशा अपने फर्स्ट लेक्चर जरूर याद करता हूँ, उसके बाद तो मैं फिलॉसफी आपसे मेरा कुछ भी नहीं होता है, अपने टीचर्स का जो कुछ कन्वे करता हूँ, जैसे सब्जेक्ट आप कंफर्टेबल जोन में रखता है। आप लोग फ्री रहना माइंड से, बिल्कुल फ्री रहना, मैं बिल्कुल बोल्डली बोलता हूँ, अगर मेरे स्टूडेंट्स को नहीं आया ना तो इंडिया में किसी को जल्दी नहीं आएगा, ये बात तय मानो, ठीक ना। मैं आपको बोल्डली सब्जेक्ट में रखना चाहता हूँ, ज्ञान ना आपको निर्भय बनाता है, भय नहीं होता है इसमें, अगर फियर हो गया ना तो फिलॉसफी पढ़ने का पर्पज नहीं रहा। इसलिए आप मुक्त रहना, फ्री रहना और मुस्कुराते रहना, फिलॉसफी इज़ वेरी कंफर्टेबल सब्जेक्ट, ठीक ना। टू एंड थ्री लेक्चर्स यू प्रॉपरली अंडरस्टैंड दिस सब्जेक्ट, ठीक ना, दो या तीन लेक्चर ही मुझे देने पड़ते हैं, विद इन टू डेज यू प्रॉपरली अंडरस्टैंड फिलॉसफी, एक टॉपिक इफ़ यू बाइंड अप विद इन 10 मिनट्स तो अपने आप ही समझ पाओगे।